إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين انسان کے لیے چلنے کے لیے دو راستے ہیں، ایک وہ راستہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے مقرر کیا ہے، اور دوسرا راستہ شیطان کا راستہ ہے۔ اگر ایک انسان اللہ کے راستے پر چلتا ہے تو اس کا انجام جنت ہے، اور اگر اللہ کا راستہ چھوڑ کر وہ شیطان کے راستے پر چلتا ہے تو اللہ کی طرف سے اس کے لیے جہنم مقدر ہے۔ شیطان کا راستہ کون سا راستہ ہے؟ شیطان کا کوئی ایک راستہ نہیں ہے، بلکہ ہر وہ راستہ جو اللہ کی راہ کے سوا ہو وہ شیطان کا راستہ ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں، جس کو ابن ماجہ نے روایت کیا ہے، ایک سیدھی لکیر کھینچی اور اس لکیر سے جڑی ہوئی دائیں بائیں کئی لکیریں کھینچی، ابن ماجہ میں کہ چار لکیریں کھینچی، اور بیچ والی سیدھی لکیر پر آپ نے انگلی رکھ کے کہا یہ اللہ کا راستہ ہے، اور اس کے دائیں بائیں جو لکیریں تھیں آپ نے کہا یہ شیطان کی راہیں ہیں۔ آدمی جس راہ پر چلے گا اس اعتبار سے اس کا انجام ہوگا۔ اگر وہ اللہ کی راہ پر چلتا ہے تو اللہ کی رضا اس کو حاصل ہوگی، اللہ اس سے راضی ہوگا، اور مرنے کے بعد کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو نعمتیں اللہ نے مقدر کی ہیں نیک بندوں کے لیے، ایک ایسی زندگی جس کا خاتمہ نہیں اور جس میں نعمتوں کا بھی کوئی خاتمہ نہیں ہے، اللہ کی راہ پر چلنے سے انسان کو ایسی زندگی ملے گی۔ لیکن اگر شیطان کی راہ پر چلتا ہے تو اس کا انجام اللہ کی ناراضگی ہے، اور آخرت میں اللہ کی طرف سے عذاب ہے، اور بہت ممکن ہے یہ عذاب آخرت کی بجائے دنیا ہی سے شروع ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ، پورے طور پر تم اسلام میں داخل ہو جاؤ، ادخلوا فی السلم کافتن، اور اس کے بالمقابل کہا ولا تتبعوا خطوات الشیطان، اور شیطان کے نقش قدم پر مت چلو۔ جس راہ پر شیطان چلا ہے اس نے اپنے فٹ سٹیپس پیچھے چھوڑے ہیں، اس کے نقش قدم پر مت چلو۔
انہ لکم عدو مبین, کیوں؟ کیونکہ وہ تمہارا کھلا دشمن ہے, تم اس کے پیچھے چلو گے, اس نے تو اللہ کی نافرمانی اختیار کر لی ہے اور تمہاری ہی دشمنی میں کی ہے. شیطان نے اللہ کا حکم نہیں مانا, وجہ کیا تھی؟ انسان سے حسد اور انسان کی دشمنی, جیسا کہ کل بھی آپ نے دیکھا. تو شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے, اور شیطان اللہ کی نافرمانی کرنے کی وجہ سے ملعون مردود ہو چکا ہے, اس کے لیے جہنم طے ہے, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہ جہنم میں جانے والا ہے. اب شیطان یہ چاہتا ہے کہ جہاں وہ برباد ہو چکا ہے, اس کے لیے بربادی مقدر ہو چکی ہے, وہ انسان کو بھی اپنے ساتھ جہنم میں لے جائے, وہ خود برباد ہے, وہ انسان کو بھی برباد کرے. اور اس نے اسی کام کے لیے, آپ دیکھیے, توبہ کے لیے موقع مانگتا تو کتنی اچھی چیز تھی, اس نے اللہ سے موقع اور مدت مانگی انسان کو بھڑکانے کے لیے, اور قیامت تک کے لیے مدت مانگی, اور اللہ سے وعدہ کیا کہ میں ان کو دائیں سے بائیں سے آگے سے پیچھے سے ہر طرف سے آ کے ان کو بہکاؤں گا اور ان کو گمراہ کروں گا, اور کہا کہ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ, ان میں سے اکثر کو تو ناشکرا پائے گا, اکثر انسان شکر گزار تجھ کو نہیں ملیں گے, تیری نعمتیں لیں گے, شکر کسی اور کا کریں گے, سر کسی اور کے آگے جھکائیں گے, تیری نعمتیں لیں گے لیکن تیری مرضی دیکھیں گے نہیں, بلکہ منمانے طریقے پر تیری نعمتیں استعمال کریں گے, یہاں تک کہ تیری مرضی کے خلاف استعمال کریں گے. اور شیطان کا کام یہی ہے, وہ چاہتا ہے کہ انسان اللہ کی بجائے اس کی ماننے والا بنے, جو اللہ کا حکم ہے شیطان اس کے خلاف انسان کو حکم دیتا ہے. اللہ نے کہا یہ کرو, شیطان انسان کے لیے چاہتا ہے کہ وہ نہ کرے, اللہ نے کسی چیز سے منع کیا ہے, شیطان چاہتا ہے کہ انسان وہی کام کرے جس سے اس کو اللہ نے منع کیا ہے. شیطان انسان کا دشمن ہے, اور دنیا میں انسان اگر کسی کے بارے میں جانے کہ میرا دشمن ہے تو اس کی صحیح بات کو بھی شک کی نگاہ سے دیکھتا ہے, یہ دشمن ہے اپنا, کچھ کہے تب بھی انسان سوچتا ہے یہ میرا دشمن ہے, یہ میرا بھلا نہیں چاہتا ہے, تو ہو سکتا ہے اس کی کوئی چال ہو اس میں. اگر کوئی دشمن ہے, مٹھائی کا ڈبہ اگر لا کے دے خوشی میں اس کو کھاؤ, تو بھی آدمی کیا سوچتا ہے اس میں کچھ زہر تو نہیں ملا ہے اس میں, یا اس میں بار بار جانے کی دوا تو نہیں ہے. دنیا میں آدمی اپنے دشمن کی صحیح بات کو بھی شک کی نگاہ سے دیکھتا ہے, یہ انسان کا مزاج ہے. اور وہ دشمن جو کبھی دوست بننے والا نہیں ہے, جس کو اللہ نے بتا دیا کہ تمہارا ہمیشہ ہمیشہ کا دشمن ہے, یہ کھلا دشمن ہے, یہ تمہارا بھلا چاہ ہی نہیں سکتا ہے, جس کے بارے میں اللہ نے بتا دیا کہ یہ تمہارا دشمن ہے, کہیں نہ کہیں سے تم کو دھوکہ ہی دے گا. آدمی اس دشمن کی باتیں, اس دشمن کی ترغیبات کو کبھی شک کی نگاہ سے دیکھتا ہے, مجمع میں لاکھ گالیاں دے گا شیطان کو, ملعون لعنتی ایسا ویسا اللہ کا دشمن, لیکن واقعی انسان اپنے عمل سے اپنے دین کا اور اپنی سوچ کا جو ہے یعنی مظاہرہ کرتا ہے, آدمی کا عمل بتاتا ہے کہ شیطان کو دشمن سمجھتا ہے کہ دوست, شیطان کی باتیں مانتا ہے کہ نہیں مانتا ہے, اللہ جو اس کا بھلا چاہتا ہے اللہ کی مانتا ہے کہ شیطان کی مانتا ہے. اس لیے انسان کے لیے دنیا ایک امتحان گاہ ہے, اور انسان اپنے قول اپنے اعتقاد اور اپنے عمل سے, اپنی زبان سے اپنے دل سے اپنے عمل سے یہ چنتا ہے کہ وہ کس کا ہے, اللہ کا ہے کہ شیطان کا ہے, اس کا رخ کس طرف ہے, وہ کہاں مائل ہے, وہ اپنی زندگی میں بڑا مقام کس کو دیے ہوئے ہیں, اللہ کو یا اللہ کے دشمن کو جو کہ خود اس کا بھی دشمن ہے. اللہ نے فرمایا اے ایمان والو,
अल्लाह के दीन में, इस्लाम में, अल्लाह की फरमा बरदारी में पूरे तौर से दाखिल हो जाओ। आधा आधा नहीं, कभी किया कभी नहीं किया, थोड़ा किया थोड़ा नहीं किया, चुन चुन के किया, ये पसंद ये नहीं पसंद, अपनी आज़ादी छोड़ दो, पूरे के पूरे अल्लाह के दीन में दाखिल हो जाओ। पसंद ना पसंद, दिनों की गिनती, औकात की तयीन, कभी दीनदार कभी दीनदार नहीं, कुछ चीज़ों में दीनदार कुछ चीज़ों में बेदीन, कभी आज़ाद कभी पाबंद, ये नहीं चलेगा। पूरे के पूरे दीन में दाखिल हो जाओ। उदखुलू फिस्सिल्म काफ्फा, और इस पूरी दीनदारी में रुकावट क्या है? रुकावट शैतान है, वो बार बार आके भड़काएगा। इसीलिए अल्लाह ने फरमाया वला तत्तबिऊ खुतवाति शैतान, शैतान के नक्शे कदम पर मत चलो, कि उसने अल्लाह की बात वाज़े हो जाने के बाद उसका इनकार कर दिया और वह जहन्नम की तरफ जा रहा है, उसका हर कदम उसको जहन्नम की तरफ ले जा रहा है, तुम उसके पीछे जाओगे वो तो बर्बाद होने वाला है, तुम भी बर्बाद होगे। इन्नहु लकुम अदुव्वु मुबीन, वो तुम्हारा खुला दुश्मन है, उसकी किसी बात पे भरोसा मत करो। वो चीज़ों को खूबसूरत बना के पेश करेगा, वो बेहयाई को आज़ादी और खुशी बना के पेश करेगा, सेलिब्रेशन बना के पेश करेगा, ये तो सेलिब्रेशन है। वो बेपर्दगी को औरत का हक लेना साबित करके बताएगा, वो सूद को प्रॉफिट बेनिफिट और अच्छी चीज़ नफा बना के पेश करेगा, वो गाने बजाने को एन्जॉयमेंट बना के पेश करेगा, वो मर्द और औरत के नाजायज़ ताल्लुक को आज़ादी फ्रीडम बना के पेश करेगा, वो हराम कामों को इंसान के लिए अच्छा बना के पेश करेगा। शैतान का काम ही है, उसकी ड्यूटी है, वो बातिल का बेस्ट मार्केटिंग एजेंट है, उसको मालूम है कैसा अपना प्रोडक्ट बेचना है और वो बेचता है। इंसान को, इंसान की जन्नत खरीद के उसको बेचता है, जन्नत का हक उससे छीन के उसको जहन्नमी बनाता है। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। इसलिए एक आदमी को चाहिए कि वो अल्लाह के दीन पर पूरी तरह आए, अल्लाह का कोई हुक्म उससे नहीं टूटे, इसलिए कि अल्लाह का हुक्म तोड़ना अल्लाह को नाराज़ करता है, और जिससे अल्लाह नाराज़ हो जाए उस आदमी के लिए दुनिया और आखिरत में नुकसान है। अल्लाह की नाराज़गी वाला अमल करना, इसी को गुनाह कहते हैं। इसको अरबी ज़बान में बहुत सारे अल्फाज हैं, मासियत है, इफ्म है, उदवान है, इस्यान है, और बहुत सारे अल्फाज कुरान करीम में आए हैं, सू है, या इस तरह से और बहुत सारे अल्फाज हैं जो कुरान करीम में अलग अलग अंदाज में अलग अलग मीनिंग के शेड में अल्लाह ने उसको बयान किया है, और अल्लाह ने हुक्म दिया है कि तुम अल्लाह की नाफरमानी मत करो, अल्लाह की नाफरमानी मत करो, इसलिए कि अल्लाह को राज़ी करने का जो तरीक़ा है, राज़ी करने का ज़रिया है, वह अल्लाह की मानना है। अल्लाह का हुक्म मानो, अल्लाह राज़ी होता है, और अल्लाह का हुक्म तोड़ के बंदा अल्लाह को नाराज़ करता है। अल्लाह को राज़ी करने का इससे अच्छा कोई ज़रिया नहीं कि एक आदमी अल्लाह का हुक्म मालूम करे और उस पर अमल करे, लेकिन अल्लाह की फरमाबरदारी में बंदा आज़ाद नहीं है कि मुझको ये हुक्म पसंद है मैं ये करूँगा, और ये हुक्म पसंद नहीं ये नहीं करूँगा। इंसान आज़ाद नहीं है, या तो अल्लाह का पूरा बंदा बनना पड़ेगा नहीं तो नहीं। अल्लाह का बंदा बनना है, पूरा बनो, यही बात अल्लाह ने यहाँ कही है। उदखुलू फिस्सिल्म काफ्फा, अधूरे मुसलमान मत बनो, अधूरे मुसलमान मत बनो, पूरे पूरे मुसलमान बनो, बनना है तो पूरे मुसलमान बनो, अधूरे नहीं। ये हमारे सामने चॉइसेस हैं कि हमको किसका बंदा बनना, आधा अल्लाह का बंदा आधा शैतान का आधा नफ्स का, ये बंदा है, ये कईयों का गुलाम है। एक का गुलाम बन, सबसे बड़े बादशाह का गुलाम बन, तेरी इज्जत बढ़ेगी, घटिया का गुलाम बन, तेरी इज्जत भी घटेगी। शैतान जलील है, नफ्स घटिया है, इंसान को बुराई की तलकीन करता है। आला तरीन सब बिस्म रब्बिकल आला सुभान रब्बिल अज़ीम, सबसे ऊंचा अल्लाह है, सबसे ऊंचे का बंदा भी ऊंचा होता है। एक आदमी
किसी का चपरासी हो और वो खुद लो लेवल का आदमी हो जिसका चपरासी है, इसकी कोई इतनी इज्जत नहीं होगी। लेकिन अगर गवर्नर का है या अगर कोई बड़ा प्रेसिडेंट है, प्राइम मिनिस्टर है, उसका चपरासी भी फख्र महसूस करता है दुनिया में कि मैं किसका हूँ चपरासी, मैं उसका हूँ, तो बड़े का चपरासी भी फख्र महसूस करता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन है, वो बादशाहों का बादशाह है, उसके आगे बादशाह भी हीच हैं, बेकीमत हैं, क्योंकि उनकी बादशाही भी इसी के देने से है। उसके आगे कोई बड़ा नहीं है, सबसे बड़ा वही है, सारी बड़ाइयाँ ख़त्म हो जाती हैं उसके सामने। उसका बंदा बनना वाकई इज्जत और बड़ाई का पाना है, लेकिन उसका हुक्म तोड़ना जिल्लत के दरवाज़ों को अपने हाथों से खोलना है, हलाकत के दरवाज़ों को अपने हाथों से खोलना है। इसीलिए अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت ايدي الناس, ज़मीन पर बर में, खुश्की में और तरी में फसाद आ गया, बिगाड़ आ गया, बर्बादी आ गई, हलाकतें आ रही हैं। ظهر الفساد في البر والبحر, कैसे आई ये बर्बादी, कैसे आई हलाकत, कैसे आए अजाब, बिमा कसबत ऐदी الناس, लोगों की अपनी कमाई की वजह से, लोगों की अपनी करतूत की वजह से, लोगों के अपने अमल की वजह से, जो भी बर्बादी आ रही है, जो हलाकतें आ रही हैं, जो मुसीबतें आ रही हैं ज़मीन में भी और पानियों में भी, कहाँ से आ रही हैं, क्यों आ रही हैं, बीमा का सबत आई दिन नास, लोगों की अपनी करतूत की वजह से, उनकी अपनी कमाई की वजह से। लियुदीकहुम बअदल्लज़ी अमिलू लअल्लहुम यरजिऊन, और हम उनको उनके आमाल का मज़ा चखाते रहते हैं, क्यों, लअल्लहुम यरजिऊन, ताकि वो पलटें, ताकि वो अल्लाह की तरफ रुजू करें। दुनिया में बहुत सारी मुसीबतें इंसान पर आती हैं, ये मुसीबतें उसको जगाने के लिए आती हैं, अल्लाह की तरफ दौड़ने वाला बनाने के लिए आती हैं। कि दुनिया में जो मुसीबत आती है, इस तकलीफ़ के बाद एक आदमी बड़ी तकलीफ़ को सोच के अल्लाह की तरफ दौड़ने वाला बने, अल्लाह की तरफ रुजू करने वाला बने। वाकई जिसका ईमान ज़िंदा है, एक ठोकर भी उसको लगती है, सोचता है कहीं मुझसे कोई भूल तो नहीं हो गई, मेरे रब का कोई हुक्म तो मुझसे नहीं टूटा, अल्लाह मुझसे नाराज़ तो नहीं होगा कि मुझको जगाने के लिए सजा दी है। लेकिन मुनाफिक और अल्लाह को भूला हुआ इंसान, ठोकर पर ठोकरें लगती हैं लेकिन जागता नहीं है, जागता नहीं है। तो एक इंसान के लिए अल्लाह के हुक्मों को तोड़ना दुनिया और आखिरत की बर्बादी का दरवाज़ा खोलना है। गुनाह के बहुत सारे नुकसान हैं और आखिरत में बहुत सारी वईदें आप मुस्तकिल सुनते रहते हैं, लेकिन इस बात को भी आप याद रखें कि गुनाह का नुकसान सिर्फ मरने के बाद नहीं है, बल्कि गुनाह का नुकसान मरने से पहले भी आता है। बहुत सारे लोग कहते हैं मरने के बाद देखेंगे और मौत जब आएगी तौबा कर लेंगे। बहुत सारे लोग इसी भ्रम में पड़े रहते हैं कि जो भी अजाब है, जो भी पकड़ है, वो कियामत के बाद है या मरने के बाद है। वो ये नहीं जानते हैं कि गुनाहों का नुकसान दुनिया से शुरू होता है, गुनाह का नुकसान दुनिया से शुरू होता है, और एक गुनाह दूसरे गुनाह का रास्ता हमवार करता है, और गुनाहों की कसरत इंसान के लिए कुफ्र का रास्ता हमवार करती है। एक गुनाह, छोटा गुनाह, बड़े गुनाह का दरवाज़ा खोलता है, और गुनाहों पर गुनाह करना इंसान के दिल को ख़राब कर देता है, और इंसान का दिल जब बेहिस हो जाए तो कुफ्र और गुनाह में कोई फ़र्क नहीं, कुफ्र भी कर बैठता है इंसान। आज की इस मजलिस में हम यही देखने के लिए यहाँ पर बैठे हुए हैं कि गुनाहों के नुकसान क्या हैं। आखिरत में तो है ही हैं, लेकिन गुनाह का क्या दुनिया में भी नुकसान होता है, और क्या नुकसान हैं रूहानी एतबार से, मादी एतबार से, समाजी एतबार से, क्या नुकसान हैं, कौन कौन से गुनाह, क्या क्या नुकसान उसके होते हैं। एक लंबी लिस्ट है, उलमा ने मुस्तकिल इस पर किताबें लिखी हैं। अज़हबी की, इमाम अज़हबी की किताब अल कबायर मशहूर किताब है कि कबीरा गुनाह कौन कौन से हैं जिन पर अल्लाह की तरफ से अजाब आता है और जिन पर दुनिया और आखिरत में अल्लाह की पकड़ है। कोई आदमी चाहे तो मुस्तकिल पढ़ सकता है, हमारे पास इतना वक्त नहीं, इसलिए मैंने कुछ चीज़ें उसमें से मुंतखब की हैं। आज के इस दर्स में यही हमारे लिए एक रिमाइंडर है, जगाने वाली चीज़ है,
کہ گناہ کا نقصان صرف آخرت میں نہیں دنیا میں بھی ہوگا اور ہر اعتبار سے ہوتا ہے، الگ الگ گناہوں کے الگ الگ نقصانات ہوتے ہیں۔ پھر اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ گناہوں کے سلسلے میں لوگ بعض غلطیوں میں مبتلا ہیں، وہ کیا غلطیاں ہیں، تو یہ بہت بڑا موضوع ہے۔ میں کوشش کروں گا کہ ویسے ہی وقت ہمارا کافی ہو چکا ہے، کم وقت میں اپنی بات کو بیان کروں۔ گناہوں کے نقصانات کیا ہیں؟ سب سے پہلا نقصان یہ ہے کہ گناہوں میں لت پت رہنے والا آدمی، گناہوں کے لیے معروف آدمی اسلامی عدالت میں اعتبار کے لائق نہیں ہے، اس کی گواہی معتبر نہیں، کوئی آگے بولے نہیں ایسا نہیں میں نے دیکھا ایسا تھا، وہ آدمی متقی نہیں ہے، پرہیزگار نہیں ہے، دیندار نہیں ہے، وہ گناہوں میں ملوث رہتا، اس کی اعتبار کے لائق نہیں اس کی گواہی۔ تو اسلامی کورٹ میں ایک آدمی جو گناہگار ہوتا ہے اور گناہوں کی پرواہ نہیں کرتا ہے، دیکھیے کسی سے کوئی گناہ ہو جائے توبہ کر کے ختم ہو جائے معاملہ اور بات ہے، لیکن جس کی عام زندگی میں گناہ پڑے ہوئے ہو، جس کا معمول ہو گناہوں کے بارے میں پرہیز وہ نہیں کرتا ہے، احتیاط نہیں کرتا ہے، گناہ کرتا رہتا ہے، اس کو کوئی اتنا ٹینشن نہیں ہوتا ہے، اس کی زندگی میں گناہ نمایاں ہے، ایسا آدمی اسلامی عدالت میں ایسے آدمی کی گواہی معتبر نہیں ہوتی ہے۔ اسلامی عدالت تو بہت دور کی بات ہے، چاند کی گواہی بھی اس کی معتبر نہیں ہوتی ہے، بتائیے۔ ایسا آدمی مسلمان کے معاشرے میں، اسلامی معاشرے میں اپنا اعتبار کھو دیتا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا، اے ایمان والو تمہارے پاس کوئی فاسق جو اللہ کے حکموں کو توڑتا رہتا ہے، جو اللہ کی حدوں سے باہر نکلتا رہتا ہے، جو حرام میں پرہیز نہیں کرتا ہے، ان جاءکم فاسق بنبأ، اگر کوئی فاسق تمہارے پاس کوئی خبر لے کر آئے اس کی تحقیق کرو، یعنی اس کی خبر کو فوراً قبول مت کرو، چیک کرو، ویریفائی کرو، ویریفائی کرنے کے بعد صحیح نکلتی ہے تو لو، ورنہ مت کرو اس کو۔ ایک آدمی گناہوں کی وجہ سے اس کا اعتبار ہی نہیں، کیا بے عزتی اس سے زیادہ آدمی کی نہیں ہے؟ اس سے زیادہ کیا بے عزتی ہوگی کہ اگر وہ کچھ کہے جج کے سامنے، مسلمان معاشرے میں اس کی بات اعتبار کے لائق نہیں ہے، بھائی ہم کو چیک کرنا پڑے گا، کیوں؟ کیونکہ تمہاری بات اعتبار کے لائق نہیں ہے۔ گناہگار آدمی کا اسلامی عدالت میں اعتبار نہیں ہوتا ہے، یہ پہلا نقصان ہے۔ جو آدمی اعتبار کے لائق نہیں، سے زیادہ ذلت کی چیز کیا ہے، اس کی نیوز قابل اعتبار نہیں ہے۔ نمبر دو، گناہ کا اثر قیامت میں ہوگا، آخرت میں ہوگا، الگ ہے۔ گناہ کا سب سے زیادہ اور پہلا نقصان انسان کے اپنے دل کو ہوتا ہے، یہاں آپ نے گناہ کیا، یہاں آپ کے دل کو اس سے نقصان ہوتا ہے۔ ایک گناہ جب آدمی کرتا ہے تو اس کے دل پر دھبا لگ جاتا ہے، کالا دھبا لگتا ہے، دوسرا گناہ کرتا ہے دوسرا دھبا لگتا ہے، گناہ کرتا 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 چلا جائے دل پورا کالا ہو جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان المؤمن اذا اذنب کانت نقطۃ سوداء فی قلبہ، ایمان والا مومن جب گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک کالا دھبا لگ جاتا ہے، فَإِن تَابَ وَنَزَعَ وَاسْتَغْفَرَ سُقِلَ قَلْبُهُ، اگر وہ توبہ کرے، اللہ سے مغفرت مانگے، اس گناہ کو چھوڑ دے، تین کام کرے، اگر آئندہ نہیں کروں گا کا پکا ارادہ کرے، توبہ کرے، چھوڑ دے، رجوع کرے گناہ سے، اور اس گناہ کو ترک کر دے اور اللہ سے مغفرت چاہے، اس کا دل پھر سے صاف ہو جاتا ہے، پھر سے صاف ہو جاتا ہے، سُقِلَ قَلْبُهُ، فَإِن زَادَتْ، لیکن اگر توبہ نہ کرے اور ایک کے بعد دوسرا گناہ کرے، فَإِن زَادَ زَادَتْ، اگر پھر گناہ کرے وہ کالا دھبا اور بڑھتا چلا جاتا ہے، کالا دھبا اور بڑھتا چلا جاتا ہے۔ اور آپ نے فرمایا کہ فَذَلِكَ الرَّانُ الَّذِي ذَكَرَهُ اللَّهُ فِي كِتَابِهِ، یہی وہ زنگ ہے جس کو اللہ نے اپنی کتاب میں ذکر کیا ہے۔ اللہ نے فرمایا كَلَّا بَلْ ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، نہیں بلکہ ان کے دلوں پر زنگ لگ گیا ان کی کرتوت کی وجہ سے، ان کے اعمال کی، ان کی بدعملی کی وجہ سے ان کے دلوں پر زنگ لگ گیا۔ آپ بتائیے، آپ کے کسی چیز ہے، مشین ہے یا کوئی لوہے کی چیز ہے، اس پر اگر دھول جم جائے، آپ کپڑا پوچھ دیں صاف ہو جاتی ہے، لیکن اگر آپ صفائی نہ کریں اور دھیرے دھیرے وہ چیز زنگ آلود ہو جائے
जंग लग जाए अगर लोहे के ऊपर, आप उसको घसेंगे तो भी वो निकलता है नहीं, बहुत मुश्किल होता है उसका निकालना। एक आदमी, इसीलिए अल्लाह ने फरमाया यहाँ पर के कल्ला बल रान अला कुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून, बल्कि उनके दिलों पर जंग लग गया उनके आमाल की वजह से। और एक रिवायत में हत्ता यालुअ कल्बहू, यहाँ तक हत्ता तालुअ कल्बहू, कि वो जो काला धब्बा है उसके दिल पर पूरा छा जाता है, फिर उसके बाद हिदायत उसको नहीं मिलती। इसलिए कि ये जो आयत है ये कुफार के बारे में है, उनके दिलों पर उनके आमाल की वजह से, बुरे अमल की वजह से धब्बा लग गया है। और आगे की आयत क्या है, आगे की आयत क्या है, कल्ला इन्नहुम अर रब्बिहिम यौम इदिल महजुबून, कयामत के दिन ये अपने रब से हिजाब में होंगे। कयामत के दिन ये लोग अपने रब से पर्दे में होंगे, रब का दीदार इनको नहीं मिलेगा। दुनिया में ईमान वाला जब गुनाह करता है दिल पर जंग लग जाता है, अगर तौबा करे तो साफ नहीं, बढ़ते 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 पूरे दिल पर छा जाता है, फिर उसके बाद दिल में हिदायत दाखिल नहीं होती है। कितने लोग हैं कहते हैं दुआ करता हूं रोना ही नहीं आता है, कितने लोग हैं कहते कुरान पढ़ता हूं दिल पे कुछ असर ही नहीं होता है, नमाज पढ़ता हूं लेकिन नमाज में जान ही नहीं है। क्यों? नमाज के बाहर की जिंदगी क्या है, गुनाहों से रुक रहा है कि नहीं रुक रहा है? आदमी के गुनाहों की कसरत उसके दिल को मुर्दा कर देती है, उसके दिल पर परत चढ़ जाती है, सील हो जाता है, यहां तक कि फिर उसको तौबा की तौफीक नहीं होती है। नसीहत असर नहीं करती है, नसीहत असर नहीं करती है कि दिल पर छा जाए, फिर अल्लाह की मारिफत, नसीहत, कुरान की बात, अल्लाह और उसके रसूल की बात, कुछ असर नहीं होता है। अपने दिल को बचाना बहुत ज़रूरी है। आदमी से गलती होती है लेकिन आदमी फौरन अल्लाह से तौबा करे, अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करे और आइंदा न करने का आज़म करे, आइंदा न करने का पक्का इरादा उस गुनाह के लिए रुकावट बन जाता है। हम इरादे में कमज़ोर होते हैं, यही वजह है कि तौबा हमारी कच्ची होती है। पक्का इरादा कर, नहीं करूँगा मैं, इरादे में आदमी कच्चा होता है, इस वजह से गुनाह से भी रुक नहीं पाता है। इस हदीस को इमाम अहमद, तिरमिदी और नसई इब्ने माजा वगैरह ने रिवायत किया, और ये सही रिवायत, हसन दर्जे की रिवायत है। इस हदीस से मालूम हुआ कि आदमी के दिल को बहुत बड़ा नुकसान, डैमेज होता है गुनाहों की वजह से, ये दुनिया ही में होता है। नंबर तीन, गुनाहों की वजह से इल्म की बरकत छीन ली जाती है, आदमी को इल्म का फ़ायदा नहीं होता है। इमाम शाफ़ई, बहुत बड़े इमाम गुजरे, आप सब जानते हैं, इमाम शाफ़ई जब इमाम मालिक के पास गए इल्म हासिल करने के लिए, इमाम मालिक ने कुछ उनका इम्तहान लिया तो देखा कि बहुत अच्छा बच्चा है और बहुत ही सलाहियतमंद है। इमाम मालिक उस्ताद है इमाम शाफ़ई के, और इमाम शाफ़ई उस्ताद इमाम अहमद के। इमाम मालिक ने देखा बहुत ही सलाहियतमंद शागिर्द है, उनसे कहा إن الله عز وجل قد ألقى على قلبك نورا فلا تطفئه بالمعصية, अल्लाह ने तेरे दिल में एक नूर डाला है, एक बहुत ऊंची सलाहियत तुझको दी है, इल्म तुझको दिया है अल्लाह ने, बहुत उम्दा फहम तुझको दिया है, अल्लाह ने तेरे दिल में एक नूर डाला है, गुनाहों से अपने इस नूर को बर्बाद मत करना। मालूम हुआ कि आदमी का इल्म बर्बाद होता है उसके गुनाहों की वजह से। देखिए दो चीज़ें हैं, एक है हदीसों का याद रखना, फलां चीज़ बहुत भारी, उसको इंटेलिजेंट है, दुनिया का इंटेलिजेंट, बहुत सारे मुशरिकीन कुफार बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, लेकिन इल्म की जो बरकत है कुरान और सुन्नत से सही नताज लेना, इससे आदमी महरूम हो जाता है। इसीलिए बिदात का नुकसान क्या होता है, बिदात का नुकसान ये होता है कि एक आदमी से इल्म की बरकत उठा ली जाती है, सही फहम उससे छिन जाता है। इसीलिए फुदैल इब्न इयाद रहिमुल्लाह फरमाते हैं मन जालसा साहिबा बिदअतिन लम युअतल हिकमा। फुदैल इब्न इयाद बहुत बड़े उलमा में से गुजरे हैं, सालहीन में से गुजरे हैं, कहते हैं जो बिदाती की सोहबत इख्तियार करता है उसको हिकमत नसीब नहीं होती है, उसको दीन की गहरी समझ नहीं मिलती है। आप बताइए बिदात की सोहबत का यह हाल है, बिदात में मुबतला होने वाले का क्या हाल है? इसीलिए आपने देखा होगा बहुत सारे बिदाती कुरान और सुन्नत से गलत गलत मतलब निकाल के बिदात ईजाद करते हैं। क्यों? इसलिए कि नहुसत बिदात की यह है कि दीन का सही फहम छीन जाता है, दीन का सही फहम छीन जाता है। उनको ला का बताओ ये सहाबा ने नहीं किया, उनको समझ में नहीं आता है, तो गलत क्या है इसमें।
گمراہی آسان ہو جاتی ہے. امام شافعی کہتے ہیں شکوت الی وکیع سوء حفظی، میں نے امام وکیع سے اپنے حافظے کی خرابی کی شکایت کی. فارشدنی الی ترک المعاصی، انہوں نے مجھ کو رائے دی، نصیحت کی گناہوں کے چھوڑنے کی. میں نے کہا میرا یادداشت مجھ کو اچھی چاہیے، یادداشت میں کمزوری. انہوں نے کہا گناہوں کو چھوڑ، تیری یادداشت صحیح ہوگی. فارشدنی الی ترک المعاصی واخبرنی بان العلم نور، اور مجھ سے کہا کہ دیکھ علم نور ہے، علم ایک نور ہے. ونور اللہ لا یہدا لعاصی، اور اللہ کا نور بطور ہدیہ گناہگار کو نہیں دیا جاتا ہے. دین کا صحیح فہم، گہری سمجھ گناہوں کے ترک کرنے سے ملتی ہے. صحابہ کیا تھا ان کی زندگی میں؟ معلوم پڑا یہ حکم ہے کرنا ہے، معلوم پڑا منع ہے چھوڑنا ہے. ان کے اقوال آپ دیکھیں، ان کے اقوال ایک جملہ ہوگا لیکن وہ جملہ اتنا جاندار ہوتا ہے کہ اس کو سمجھانے کے لیے آپ کو 5-10 پیجز آپ کو لگانے پڑیں گے. ایسی گہری بات کہاں سے آتی ہے؟ اس کو حکمت کہتے ہیں کہ ایک انسان کے دل میں گہری سوچ جب ہو تو وہ سوچ کو مختصر الفاظ میں وہ بیان کر سکتا ہے. صحابہ کے پاس یہ صفت تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کمال درجے میں یہ صفت تھی. کیوں؟ اس لیے کہ دل کے سوچنے کی صلاحیت بہت عمدہ ہے، قوت کلام اس کے پاس ہے. تو یہاں پر تیسرا نقصان یہ گناہوں کا ہوتا ہے کہ آدمی سے علم کی برکت چھن جاتی ہے، اور چاہے وہ قرآن پڑھے حدیث پڑھے اس کو صحیح طور سے سمجھ میں نہیں آتا ہے، گہری سمجھ اس کو نہیں مل پاتی. یہ تیسرا نقصان ہے. نمبر چار، گناہوں کی وجہ سے آدمی بزدل ہو جاتا ہے، گناہ آدمی کی ہمت کو توڑ دیتے ہیں. لیکن آدمی اگر تقویٰ والا ہو اس کے اندر ہمت ہوتی ہے. دیکھیے ڈر ایک اور چیز ہے، لیکن آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے لوگ جو ہیں وحشت ان کے دلوں میں ہوتی ہے، گھبراہٹ ایک ہوتی ہے، ایک ٹینشن ہوتا ہے، ایک بے سکونی ان کو ہوتی ہے. یہ جو چیز ہے یہ گناہوں کا نتیجہ ہوتا ہے. بس کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، گھبراہٹ ایک ہے، شرح صدر نہیں ہوتا ہے، ڈر ایک ہوتا ہے. بہت سارے لوگ اندھیرے میں جانے کو بھی ڈرتے ہیں، لیکن واقعی آدمی اگر متقی ہو، پرہیزگار ہو اور اس کو معلوم ہے اللہ ساتھ ہے، اس کے اندر ایک ہمت ہوتی ہے. لیکن گناہوں کی وجہ سے کیا ڈرتا ہے آدمی؟ کہ ایک تو اللہ کا ہوں نہیں میں پوری طرح سے، اور اگر جن آ گئے سامنے تو اللہ بھی مدد نہیں کرے گا، ڈر رہتا اس کو. لیکن اگر آدمی واقعی اللہ کا ہو جائے پوری طرح سے، اس کو تو اللہ اپنے ساتھ ہے نا، کچھ نہیں ہوتا. تو ایک ہمت آدمی کی تقویٰ سے بنتی ہے، اور ہمت ٹوٹتی ہے گناہوں کی وجہ سے. اس لیے منافقین کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے بات کہی کہ وہ بزدل لوگ ہوتے تھے، گھبرائے سہمے. اللہ فرماتا ہے وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبْكَ أَجْسَامُهُمْ، اگر ان منافقین کو تو دیکھے گا تو ان کی صحت کو اور ان کی زینت کو دیکھ کے تجھ کو تعجب ہوگا، کیسے ایک دم اپ ٹو ڈیٹ اور کیسے ہیلدی، ایک دم موٹے تازے اچھے، ان کو دیکھ کے تو تعجب کرے گا. موٹا ہونا، صحت مند ہونا، خوبصورت ہونا کوئی عیب نہیں ہے. کوئی آدمی بولے گا کوئی صحت مند ہے تو اس کا مطلب بری بات ہے، صحت مند ہونا اچھی چیز ہے. وہ ادارہ آئے تو ہم، یہ منافقین کی بات چل رہی ہے کہ ایک آدمی ظاہری صحت ہو لیکن دینی صحت اس کے پاس نہیں ہے، ایمان کی صحت نہیں ہے، تقویٰ کی صحت نہیں، تو ایسی صحت کیا کام کی. وہ ادارہ آئے تو ہم تعجبک اجسامہم، اگر تم کو دیکھے گا تو ان کی صحت مندی جسمانی اعتبار سے خوبصورتی پر تعجب کرے گا، اشعش کرے گا، کیا خوبصورت، کیا صحت مند، کیسے لوگ ہیں، ایک دم اپ ٹو ڈیٹ، ہینڈسم. وَإِن يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ، اور بات کرے گا تو اس کی بات کو سنے گا. کیا بات کرتا ہے ترتیب سے، ایک دم کَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُسَنَّدَةٌ، ایسی بات کہ گویا ترتیب سے رکھی ہوئی لکڑیاں، لکڑیوں کو بڑی ترتیب سے رکھا ہوا، پلیٹس ایک کے اوپر ایک رکھی ہوئی لکڑی کی. یہ سب ان کا حال کیا ہے اندر سے، یحسبون کل صیحۃ علیہم، لیکن وہ ایسے گھبرائے رہتے ہیں کہ ان کو ہر چنگھاڑ، ہر بجلی انہی پر کڑکتی ہوئی محسوس ہوتی ہے. منافقین کے علماء نے کہا کہ کچھ بھی مصیبت آئی تو ان کو لگتا ہے ہمارے اوپر ہی آئے گی، عذاب آئے گا تو ہم پہ ہی آئے گا، اللہ کی طرف سے کوئی پول کھولی جائے گی تو ہماری کھل جائے گی. ڈرتے تھے ہمیشہ، گھبرائے رہتے کہ کوئی آیت تو نہیں آتی ہمارے بارے میں، ہمیشہ ڈرے ڈرے سے رہتے تھے. یحسبون کل صیحۃ علیہم،
और अगर जंग का मामला होता, कुछ मुसलमानों की मुशरिकीन की जंग का कोई मामला छेड़ने वाला होता तो इनको डर पहले से आ जाता कि अभी अपने को भी जाना पड़ेगा उसके अंदर। घबराए घबराए रहते थे, डरे डरे रहते थे। हिम्मत नहीं होती है गुनाहों की वजह से। जब दिल बर्बाद हो जाता है, जब दीनदारी ख़राब हो जाती है, आदमी की हिम्मत टूट जाती, हिम्मत वाला नहीं रहता हुआ। हुमुल अदू, अल्लाह ने फरमा यही दुश्मन हैं। फहज़रहुम क़ातलहुमुल्लाह अन्ना युफ़कून, अल्लाह ने फरमाया यही दुश्मन हैं, असल दुश्मन मुसलमानों के यही लोग हैं। फहज़रहुम, इनसे बच के रहो। क़ातलहुमुल्लाह, अल्लाह इनको गारत करे, अल्लाह इनको कत्ल करे। कैसे हैं? अन्ना युफ़कून, कहाँ से ये झूठ में मुब्तला होते हैं, कहाँ से फेर दिए जाते हैं, क्यों ये ईमान नहीं लाते हैं, क्यों ये दीन इख्तियार नहीं करते हैं। ये सूरह अल मुनाफिकून की आयत नंबर 4 है। तो मालूम हुआ कि और कई जगह पर अल्लाह ने फरमाया, जैसे मसलन अल्लाह ने कहा कि वमन अअरदा अन ذكري فإن له معيشة ضنكا, जो मेरी नसीहत से मुंह मोड़ेगा उसके लिए एक तंग जिंदगी है। अल्लाह ने क्या फरमाया? जो अल्लाह की नसीहत से, अल्लाह के दीन से, अल्लाह के कुरान से मुंह मोड़ेगा, अल्लाह की शरीयत से मुंह मोड़ेगा, उसके लिए क्या अंजाम है? उसके लिए एक तंग जिंदगी है। فإن له معيشة ضنكا, लेकिन जो अल्लाह की याद को अपने लिए अपने सीने से लगाए, अल्लाह को ज़िंदगी में भूले नहीं, उसका हाल क्या है? अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, खबरदार अल्लाह की याद से दिलों को इत्मीनान मिलता है। अल्लाह की याद से दिलों को इत्मीनान मिलता है। दिलों का इत्मीनान अल्लाह से जुड़े रहने पर है। जब बंदा अल्लाह से टूट जाता है तो उसके दिल का इत्मीनान छिन जाता है, उसकी ज़िंदगी में वहशत, घबराहट, टेंशन और फिक्र, इस तरह से परेशानियाँ आ जाती है, तंगी आ जाती है। बहुत सारे लोग टेंशन टेंशन टेंशन, सब है, दुनिया का दिया सब है उसके पास, क्या टेंशन है इसको? अल्लाह से जुड़ा हुआ नहीं है ये, ज़िंदगी में दीन नहीं है, सब है लेकिन दीन नहीं है। इसीलिए मगरबी मालिक को आप देखें, वहाँ से आ रहे हैं वो योगा के लिए, लाल कपड़े पहन रहे हैं, कोई दूसरे रंग के कपड़े पहन रहे हैं, कूद रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, चरस पी रहे हैं, क्या अपने आप से कैसा भागेंगे? अपने आप से भागने के लिए शराब, जुआ, जीना, नशा, क्या क्या है, गांजा, चरस, चीखो चिल्लाओ, कुछ तो करो, जंगलों में जाओ, इधर जाओ उधर जाओ, दुनिया का सफ़र करो। आदमी अपने आप से नहीं भाग सकता है, आदमी अपने आप से नहीं भाग सकता है। जो अल्लाह से भागता है सुकून उससे भागता है, जो अल्लाह से भागता है सुकून उससे भागता है, जो अल्लाह की तरफ भागता है सुकून और कामयाबी उसकी तरफ भागती है। ये जिस आदमी की समझ में आ गया, उसके पास दुनिया का कुछ नहीं भी है तो उसको टेंशन, साहबा के पास क्या था आप बताइए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास क्या था? घर में गया है तुम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, देखा चमड़ा लटका हुआ है, अनाज एक कोने में मुट्ठी भर पड़ा हुआ है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठ के बैठे हैं, आपके बदन पर कपड़ा नहीं है और बोरिए की वजह से आपके जिस्म पर निशान बना हुआ है, क्या है? लेकिन दुनिया की हुकूमत कदमों में थी आपके, उमर का क्या हाल था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या हाल था? देखा आके अबू सुफियान ने देखा सहाबा को वजू के कतरे जमीन पे गिरने नहीं देते, और जाके कहा मैंने बादशाहों की बादशाहतें देखी हैं, ऐसा बादशाह नहीं देखा मैंने कि जिसके लिए लोग जिसके वजू के कतरे जमीन पे गिरने नहीं देते हैं। हज़रत उमर का क्या हाल था? बैतुल मक़दिस फतेह करने के लिए जा रहे हैं, बदन पे कपड़े कैसे हैं, पैबंद लगे हुए हैं, सवारी कैसी, मरियल सवारी, लेकिन फतेह किए, कहाँ कहाँ तक, जहाँ तक उनका नाम गया वहाँ तक डर गया उनका, लोग उनसे कांपते थे, ऐसा रौब, ऐसी हुकूमत। आज क्या हाल है मुसलमानों का? जिल्लत के सिवा और कुछ नहीं है। क्यों? इसलिए कि दीन कहाँ है? अल्लाह के दीन को छोड़ के आदमी इज्जत पा सकता है? नहीं पा सकता है। सहमे सहमे, घबराए घबराए, डरे डरे, क्या हाल है? मालूम नहीं कल कौन सी कौम मुसलमानों को चबा जाए। और वो वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था कि एक वक्त आएगा लोग दस्तरखान पर जैसे लोग बैठते हैं खानों को लेकर, वैसे मुसलमानों के बारे में लोग जमा होंगे। आज मुसलमानों का हाल ये है। क्यों है ऐसा? हमने दीन की क्या कदर की जो अल्लाह हमारी कदर करे? हमने अल्लाह के हुक्मों का क्या लिहाज किया जो अल्लाह हमारा लिहाज करे? हमने पसे पुश डाल दिया, दीन को भुला दिया, अल्लाह भी हमको भुला देगा। अल्लाह हम सबकी हिफाजत फरमाए।
उमर रदी अल्लाह तो मिंबर पर खड़े हैं, साहबी कहते हैं मैंने गिने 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 13 पैबंद उनके लिबास में लगे हुए, 13 पैबंद। एक साहबी कहते हैं मुझको दावत दी हजरत उमर रदी अल्लाह तआला ने, उनके साथ खाया, मेरे ऊपर दावत बड़ी भारी पड़ी। क्यों खा रहा हूँ, निगलने नहीं आ रहा, इतनी सूखी रोटी, क्या जिंदगी है। ये ऐसे बादशाह हमारे थे। आज मुसलमान सब अल्लाह ने दिया है, खाता पीता है, डकार लेता है, अल्लाह का हुक्म तोड़ता है और आखिर में बोलता है अल्लाह ने क्या दिया, ये नहीं दिया, वो नहीं दिया, वो नहीं दिया, और दूसरी कौमों को देखता है रश्क और लालच की निगाह से, और अल्लाह ने जो दीन दिया है उसको नज़रअंदाज करता है। इससे ज़्यादा नेमत क्या चाहिए तुझको, जो जन्नत की नेमतों का रास्ता खोलने वाली नेमत है, इससे ज़्यादा क्या चाहिए। दीन की नाकदरी करने वाला इंसान अल्लाह के यहाँ और दुनिया में इसकी कोई कदर नहीं है, कदर उसकी जो अल्लाह के दीन की कदर करे। तो बेदीनी का नुकसान है कि इंसान पर खौफ फिक्र रंज अलम गालिब आ जाता है, उसको सुकून उसका हराम हो जाता है, ये नुकसान है दुनिया का। नंबर 5, अल्लाह की नेमतें बाज़ औक़ात गुनाहों की वजह से छिन जाती हैं, और रिज़्क की बरकत बाज़ गुनाहों से उठा ली जाती है। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم। ये सूरह अल-अनफाल की आयत नंबर 53 है। अल्लाह ताला फरमाता है ये इसलिए कि अल्लाह ताला किसी कौम की हालत को नहीं बदलता है जब तक कि वो अपनी हालत को न बदल दे। ये नेगेटिव अल्फाज है, यानी जब वो दीनदारी छोड़ देती है और अपना हाल दीनदारी की बजाय बददीनी वाला बना लेती है तो अल्लाह ताला उससे नेमतें छीन लेता है। अल्लाह की नेमतें छीन जाती हैं कब, जब आदमी बेदीनी पर आता है। तो बाज़ वक्त अल्लाह ताला नेमतों को भी छीन लेता है, ज़रूरी नहीं हमेशा छीने, लेकिन अल्लाह ताला बाज़ औक़ात कौमों से इज़्ज़त को छीन लेता है, दबदबे को छीन लेता है, बाज़ औक़ात कौमों से रिज़्क को छीन लेता है। बहुत सारी चीज़ें अल्लाह ताला बाज़ औक़ात नेमतों को छीन लेता है बंदों से, क्यों, जब वो अपने अपने हाल को बिगाड़ लें, जब वो दीनदारी को छोड़ें और बददीनी पर आ जाए। आप देखिए एक दौर था मुसलमानों का कि मुसलमान सियासी एतबार से गालिब थे, मुसलमान की हुकूमत थी। एक वक्त था मुसलमान एजुकेशन और साइंस के एतबार से आगे थे, वेस्ट ने मुसलमानों से साइंस लिया। लेकिन आज मुसलमान का क्या हाल है कि रिपोर्ट निकलती है तो मालूम पड़ता है कि सबसे ज़्यादा पिछड़ी कौम मुसलमानी है। सियासी एतबार से देखा जाए तो सबसे ज़्यादा पिछड़ने वाली कौम मुसलमान है। वजह क्या है, हम इसको नाम देते हैं, उसको नाम देते हैं, हम अपने आप को कभी नाम देते हैं? मुसलमान होने की वजह से अगर मुसलमान के साथ कुछ हुआ है तो तू वाकई मुसलमान है क्या, तू वाकई मुसलमान है? वाकई तो अल्लाह का बंदा है, तूने अल्लाह का क्या लिहाज किया, तूने अल्लाह के दीन का क्या लिहाज किया जो अल्लाह तेरा लिहाज करे। गैरों की साजिशें अपनी जगह हैं, दूसरों का जुल्म अपनी जगह है, ये है, लेकिन अल्लाह की नुसरत के लिए तेरे पास क्या है, तूने ऐसा क्या किया जो अल्लाह तेरी मदद करे। इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम व युसब्बित अक़दामकुम, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। अब बताइए कि अल्लाह की मदद पाने के लिए तूने अल्लाह की क्या मदद की, अल्लाह के दीन की क्या मदद की? अल्लाह का दीन मिट रहा है, जिंदगियों से दीन निकल रहा है, तूने क्या किया उसके लिए? तेरे घर का क्या हाल है, तेरी अपनी ज़िंदगी का क्या हाल है, तेरे बच्चों का क्या हाल, तेरी बीवी का क्या हाल है? नबी के बारे में दुनिया में लिखा जा रहा है ये टेररिस्ट है, नबी के बारे में कहा जा रहा है, कुरान के बारे में कहा जा रहा है कि ये दुनिया में बर्बादी लाने वाली किताब है, तूने कभी जबान खोली उसके बारे में? तुझको कोई गाली दे पलट के देखता है, रुक के लड़ता है उससे, तुझको लड़ने की जरूरत नहीं थी यहां पे, कम से कम बताता तो सही कि तेरे नबी वाकई कैसे थे, तुझको खुद नहीं मालूम तू क्या बताएगा। कुरान के बारे में अगर कोई कहता है कि कुरान हम जलाएंगे, नारे लगाने को तो आता है, तू खुद पढ़ता है क्या कुरान को? नारे लगाने के लिए तैयार है, तोड़ फोड़ के लिए तू तैयार है, लेकिन वही कुरान जिसके बारे में लोग गलत बात कह रहे हैं, तुझसे पूछा जाए ठीक है कुरान के बारे में वो कहते हैं कि गलत है, तो बता कुरान में क्या है, तो मैं पढ़ा ही नहीं कभी, खुद इसको नहीं मालूम है, ये खुद कुरान को कहाँ सीने से लगाए हुए हैं,
इसको खुद सूरह फातिहा का मतलब नहीं मालूम है, इसको कुल हुवल्लाहु अहद का मतलब नहीं मालूम है, इसको इन्ना आतैना कल कौसर का मतलब नहीं मालूम है, इसको वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर का मतलब नहीं मालूम है। क्या मालूम है इसको? इसको गाने याद हैं, इसको गाने याद हैं, इसको सूरतें कितनी याद हैं। जब कुरान के साथ तेरा ये हाल है, जब अल्लाह के फरमान के साथ तेरा ये हाल है, नबी की सुन्नतों के साथ तेरा ये हाल है, तू अल्लाह के यहाँ कौन सी सफ़ में खड़े होने के लायक है? फिर कहता है अल्लाह कोई मदद नहीं कर रहा, फिर कहता है कि अल्लाह कहाँ है, मुसलमान पिस रहे हैं। तो कैसा मुसलमान है तू? हमने दीन का क्या हाल किया है? जो हम दीन का हाल कर रहे हैं वही हमारा हाल हो रहा है। जैसा अमल होता है वैसा अल्लाह की तरफ से फैसला होता है। इसमें कोई शक नहीं कि मुसलमानों पर बहुत सारी ज्यादतियां होती हैं आलमी सतह पर, इसमें कोई शक नहीं, हम इसका इनकार नहीं करते, हम इसको बोलते हैं है ऐसा, मुसलमानों का इस्तेहसाल होता है, जहाँ जिसको मौका मिलता है करता है। लेकिन हम दूसरों को ही हमेशा इल्ज़ाम देते रहें, अपने हाल पर गौर न करें, तो एक दिन आएगा कि आदमी अल्लाह का इनकार कर देगा, बोलेगा अल्लाह की मदद क्यों नहीं आ रही जब हम सही हैं। तो हमको अपनी तरफ भी देखना ज़रूरी है कि हम क्या कर रहे हैं। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आदमी उस ज़िंदगी से निकले। अल्लाह ताला फरमाता है अल्लाह ताला किसी कौम की नेमत को बदलता नहीं है जब तक कि वो अपने हाल को न बदल ले। अपने हाल को बिगाड़ती है तो कौमों में अल्लाह की नेमत छिन जाती है, इज्जत, इक्तदार और बहुत कुछ। इसी तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल यमीनुल काज़िबा मनफ़क़तुल लिस्सिलाह ममहक़तुल लिलकस्ब और एक रिवायत में लिलबरका, कि झूठी कस्में खा के माल बेचना, इससे तिजारत तो चल जाती है, माल तो बिक जाता है, लेकिन कमाई घट जाती है, कमाई मिट जाती है और बरकत निकल जाती है। कितने मुसलमान हैं झूठ बोल के अपनी तिजारत कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? गुनाह की वजह से आदमी के माल की तिजारत की बरकत उड़ जाती है, फिर कमा रहा है लेकिन काफ़ी नहीं हो रहा है, रोता हुआ है तो रो ही रहा है। इसलिए आपने फरमाया कि तिजारत में जब आदमी झूठी कस्में खा के चीज़ें बेचता है तो उसका नुकसान ही होता है कि उसका माल तो बिक जाता है लेकिन उस माल से जो बरकत है वो बरकत छिन जाती है। बरकत क्या है? बरकत चीज़ थोड़ी हो लेकिन ज़रूरत पूरी हो जाए, किफ़ायत उसमें हो जाए, काफ़ी नहीं काफ़ी नहीं काफ़ी नहीं, कुछ भी काफ़ी नहीं मुसलमान को आज। तो बाज़ गुनाहों का असर ये होता है कि उससे माल की रिस्क की बरकत निकल जाती है, रिस्क की बरकत निकल जाती है। इसको इमाम अहमद इब्न हिब्बान वगैरह ने रिवायत किया है। आइए आगे आइए, नंबर छः, बाज़ गुनाहों की वजह से दुनिया में ये नुकसान होता है कि आदमी की दुआ ही रद्द हो जाती है। एंड में सब कुछ नहीं है तो आदमी करेगा क्या, अल्लाह को ही पुकारेगा। लेकिन बाज़ गुनाह ऐसे होते हैं कि उनकी वजह से आदमी की दुआ ही अल्लाह के यहाँ कबूल नहीं होती है। कौन से गुनाह हैं? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वल्लज़ी नफ्सी बियदिही, उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, लतअमुरुन्ना बिलमारूफ़ी वलतनहउन्ना अनिल मुनकर, तुमको चाहिए कि तुम भलाई की ताकीद करते रहो, नेक काम दूसरों को करने के लिए कहते रहो, बुराइयों से मना करते रहो, एक दूसरे को भलाई की ताकीद करो, बुराई से मना करो, वरना औ लयूशिकन्नल्लाहु अन यबअथ अलैकुम इक़ाबम मिन्हु, वरना ऐसा होगा कि दूर नहीं वो वक्त कि ऐसा वक्त आ जाए कि अल्लाह की तरफ से तुम पर अज़ाब आए और तुम तदउनहु फला युस्तजाब लकुम, फिर तुम अल्लाह को खूब पुकारोगे लेकिन अल्लाह तुम्हारी दुआ को सुनेगा नहीं। आज मुसलमान एक दूसरे को दुनिया के एतबार से क्या कुछ नहीं करता है, एजुकेशन में बता रहा देखो ये कोर्स करो, बिजनेस में बता रहा ये बिजनेस कर, लेकिन वही दोस्त अगर नमाज नहीं पढ़ता है बोलने के लिए तैयार नहीं है, वही दोस्त रोज़ा नहीं रख रहा है उसको बताने के लिए तैयार नहीं है, वही दोस्त वही रिश्तेदार वही करीबी वही पड़ोसी गुनाहों में पड़ा हुआ उसको रोकने के लिए तैयार नहीं है, यहाँ तक कि घर वालों को गुनाहों से रोकने के लिए तैयार नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं भलाई की ताकीद करो, बुराई से मना करो, वरना एक वक्त आएगा कि तुम पर अल्लाह की तरफ से अज़ाब आएगा, अल्लाह की पकड़ आएगी, और जब अल्लाह की पकड़ आएगी तुम अल्लाह को पुकारोगे अल्लाह तुम्हारी नहीं सुनेगा, चाहे काबा का पर्दा पकड़ के अल्लाह को पुकारे, चाहे सदे में सर रख के अल्लाह को पुकारे, अल्लाह नहीं सुनेगा। तो अम्र बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर ये इतना अहम अम्र है
कि इसको उम्मत अगर तर्क कर दे अल्लाह की पकड़ आने के बाद, फिर अल्लाह दुआ भी, अल्लाह इतना नाराज़ होता है कि दुआ भी कबूल नहीं करता अल्लाह। गुनाह बाज़ गुनाह ऐसे हैं कि जिसकी वजह से दुआ रद्द हो जाती है। इसको इमाम अहमद और तिर्मिज़ी ने रिवायत किया है। एक हदीस, लंबी हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी का हाल बयान किया और कहा, सहाबी कहते हैं, ثم ذكر الرجل, आपने एक आदमी का जिक्र किया, يطيل السفر اشعث اغبر, उस आदमी का हाल बयान किया लंबे सफ़र में है, اشعث اغبر, बिखरे बाल हैं और धूल में अटा हुआ है, يمد يديه الى السماء, दोनों हाथ आसमान की तरफ फैला के अल्लाह से दुआ कर रहा है और कह रहा है, या रब, अल्लाह को, ऐ मेरे रब, ऐ मेरे परवरदिगार, पुकार रहा है अल्लाह से सफ़र की हालत में। लेकिन आप फरमाते, वो मतअमहु हराम व मशरबहु हराम व मलबसहु हराम, उसका खाना हराम है, उसका पीना हराम है, उसका लिबास हराम है, व गुदिया बिल हराम, और वह हराम खा के पला है, फअन्ना युस्तजाबु लिदालिक, उसकी दुआ कहाँ से कबूल होगी। हराम जब आदमी खाता है उसकी दुआ कबूल नहीं होती है। जब आदमी हराम खाता है, हराम पहनता है, हराम पीता है, तो उसकी दुआ भी कबूल नहीं होती है। बाज़ गुनाहों का असर ये होता है कि अल्लाह के हाँ उन गुनाहों की वजह से उसकी दुआ ही कबूल नहीं होती है। आज कितने मुसलमान हैं, तिजारत में हलाल और हराम की कोई तमीज़ नहीं है, उसकी निगाह सिर्फ प्रॉफिट पे होती है। उसकी निगाह किस पे होती है, हमको इतना प्रॉफिट होना चाहिए, हलाल और हराम की कोई तमीज़ नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, एक दौर आएगा कि आदमी उसमें कोई परवाह नहीं करेगा कि उसके पास जो माल आया वह हलाल से आया कि हराम से आया, कोई परवाह नहीं करेगा। तो हराम खाने से, हराम पहनने से आदमी की दुआ रद्द हो जाती है, दुआ की कबूलियत उसकी नहीं होती है। और आगे आइए, बाज़ गुनाहों की वजह से अल्लाह की लानत उस पर होती है। अल्लाह की लानत क्या है, एक आदमी अल्लाह की रहमत से उसको कोई हिस्सा न मिले। अल्लाह की रहमत इतनी वसी है कि जानवर भी अल्लाह की रहमत में आ जाते हैं, लेकिन अल्लाह की रहमत से महरूमी कब होती है, बाज़ गुनाहों की वजह से होती है। कि एक आदमी पर अल्लाह की लानत होना, लानत क्या है, अल्लाह की रहमत से दूर हो जाना, इसको अल्लाह की रहमत से बाहर निकाल दिया जाता है, अल्लाह की रहमत इसको नहीं मिलेगी। क्यों, आप देखिए क्या गुनाह है। मुजाहिद कहते हैं, इदा अज दबत इल अर्द काल अल बहाइम, जब ज़मीन में सूखा आ जाता है, जब सूखा आता है, बारिश नहीं हो रही, ज़मीन सूखा आ गया, ज़मीन में अनाज नहीं उग रहा है, जब सूखा आता है तो जानवर ज़मीन के कहते हैं, हादा मिन अजली उसाती बनी आदम, ये इंसानों के गुनाहों की वजह से हो रहा है, और कहते हैं, लान अल्लाह उसात बनी आदम, अल्लाह की लानत हो इब्ने आदम के गुनाहों की वजह से। गुनाहगार आदम की औलाद पर अल्लाह की लानत हो, कौन कह रहा है, जानवर कहते हैं। जानवर बद्दुआ करते हैं गुनाहगारों पर, कब, जब बारिश नहीं होती है, तो जानवरों की दुआ में इसका हिस्सा हो जाता है, यानी बद्दुआ में। और अगर इल्म हासिल करने के लिए निकलता है तो जानवर इसके लिए दुआ करते हैं। देखिए, दीन का सीखना, अमल करना तो आगे है, दीन के सीखने की जब कोशिश शुरू करता है तो सारे जानदार, यहाँ तक के समंदर की मछलियाँ उसके लिए दुआ करती हैं, उसके लिए मगफरत की दुआ करती हैं। लेकिन अगर सूखा आता है तो ज़मीन के जानवर उसके लिए बददुआ करते हैं कि अल्लाह तेरी लानत हो उन लोगों पर जो गुनाह करते हैं, क्यों, इनके गुनाह की वजह से बारिश नहीं हो रही है। आगे आइए, इब्ने कसीर ने इसको जिक्र किया है, जाबिर रदियल्लाहु तआला कहते हैं, لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا وموكله وكاتبه وشاهدي وقالهم سواء, इसको इमाम البخاری ने रिवायत किया है। एक गुनाह ऐसा है कि जिस पर अल्लाह के रसूल صلى الله عليه وسلم जो रहमत للعالمین है, आपने लानत की दुआ की है। देखिए, रहमत और लानत ऑपोजिट है। अल्लाह के नबी صلى الله عليه وسلم कौन है, सारे आलमीन के लिए रहमत है, लेकिन आप दुआ क्या कर रहे हैं, रहमत से दूरी की दुआ कर रहे हैं। अल्लाह की लानत हो किस पर, आप कहते हैं लान रसूलुल्लाह, साहबी कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत की किस पर, आकिल रिबा व मुकिलहु, सूद खाने वाले पर, सूद खिलाने वाले पर, और सूद का लिखने वाले पर, और सूद के लिए गवाह बनने वाले पर। सूद का खाने वाला, सूद का खिलाने वाला,
सूद के डॉक्यूमेंट्स लिखने वाला और सूद के मामलात में गवाह बनने वाला, गारंटर बनने वाला, विटनेस बनने वाला, इन सब पर अल्लाह की लानत हो। तो बाज़ गुनाह ऐसे हैं, हर गुनाह पे लानत नहीं होती है, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाज़ गुनाहों पर लानत की है, ये उसके गुनाह के बुरे होने को बताता है। इसी तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, लान अल्लाहु मन ज़बह लिग़ैर अल्लाह, अल्लाह की लानत हो या अल्लाह लानत करता है उस पर जो अल्लाह के सिवा किसी और के नाम से जानवर ज़बह करता है। आज मुसलमानों में आम है दरगाहों पर जाकर बुज़ुर्गों को खुश करने के लिए उनके नाम से कंदोरी कर रहा है मुसलमान, उनके नाम से जानवर ज़बह कर रहा है उनको खुश करने के लिए। अल्लाह के सिवा किसी और को राज़ी करने के लिए अगर जानवर ज़बह करता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल्लाह की लानत हो ऐसे आदमी के ऊपर, क्योंकि जानवर सिर्फ अल्लाह के लिए ज़बह किया जाता है, किसी और की रिदा के लिए नहीं, सिर्फ अल्लाह का नाम लेके ज़बह किया जाता है। इस हदीस को इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया है। तो सातवीं बात ये मालूम पड़ी कि बाज़ गुनाह ऐसे हैं कि जिन पर जिनकी वजह से आदमी अल्लाह की रहमत से निकल जाता है, अल्लाह की रहमत, अल्लाह रहम नहीं करेगा उसके ऊपर, अल्लाह की रहमत नहीं मिलती है उसको। और आइए, बाज़ गुनाह ऐसे हैं कि उनकी वजह से दुनिया में भी हलाकत और आफतें आती हैं। अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला कहते हैं, अकबल अलैना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन हमारी तरफ मुतवज्जह हुए, हमारी तरफ आपने रुख किया खुतबा देने के लिए। फ़क़ाल या मअशरल मुहाजिरीन, और कहा ए मुहाजिरो, ए हिजरत करने वालों, खम्सुन इदा बतुलीतुम बिहिन्ना व अऊदु बिल्लाहि अन तुद्रिकुहुन्ना, पाँच चीज़ें ऐसी हैं कि जब तुम उनमें मुबतला हो जाओगे और मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ कि तुम उनमें मुबतला हो। क्या होगा पाँच चीज़ों से, जब पाँच चीज़ें मुसलमानों में आएंगी तो क्या होगा, इसको याद रखिए। और ये बहुत बहुत ही अहम हदीस है, खुसूसन इस दौर के एतबार से। आपने फरमाया, लम तज़हर अल-फ़ाहिशतु फ़ी क़ौमिन क़त हत्ता युलिनु बिहा इल्ला फ़शा फ़ीहिम अत्ताऊन, जो भी कौम खुलकर बेहयाई करने लगती है, खुलकर बेहयाई, बेपर्दगी, जिनाकारी, सब बेहयाई में आता है। बेहयाई जब कोई कौम करने लगती है तो उस कौम में ताऊन आता है, प्लेग, प्लेग ख़त्म हो चुका था डॉक्टर कहते थे, लेकिन फिर से हमारे मुल्क में प्लेग आया, और ऐसा आया कि उसके लिए दवाई भी नहीं थी, लोग समझ चुके थे ये तो गया, लेकिन फिर से वो बीमारी आई। जब किसी कौम में बेहयाई और जिनाकारी आम हो जाती है, खुल के लोग इस तरह से बेहयाई करते हैं, तो अल्लाह ताला उनमें ताऊन की बीमारी भेजता है। और वल औजाउल्लती लम तकुन मदद फी असलाफिहिम अल्लदीना मदऊ, और ऐसी ऐसी बीमारियां अल्लाह उनमें डालता है कि उनके बाप दादा ने भी ऐसी बीमारियां नहीं देखी थी। एड्स की बीमारी क्या है, बाज़ रिवायत में है कि उसमें फशाफिहिम अल-मौत, उनमें मौत आम हो जाती है। एड्स की बीमारी आ जाए, जिनाकारी आम हो गई, एड्स की बीमारी ऐसी जिसका इलाज ही नहीं। तो जिस कौम में जिनाकारी बेहयाई आती है उसमें अल्लाह ताला ऐसी ऐसी बीमारी भेजता है कि जो उनके बाप दादा ने भी कभी उसके बारे में ना सुना था ना देखा था, नई नई बीमारी आती है। ये पहली चीज़ है, जिनाकारी और बेहयाई आम होना। नंबर दो, वलम वलम यनकुसुल मिकयाल वल मीज़ान इल्ला उख़िदु बिस्सिनीन व शिद्दतिल मऊना व जौर सुल्तान अलैहि, जब भी कोई कौम नाप तोल में कंजूसी करती है और कमी करने लगती है, डंडी मारने लगती है, मिलावट करने लगती है, कम करके नाप तोल के हिसाब से डंडी मारने लगती है, तो क्या होता है, आप फरमाते हैं उनमें क्या होता है, उख़िदु बिस्सिनीन, उन पर कहत आता है, सूखा आता है, बारिश कम हो जाती है। जब लोग डंडी मारते हैं तो सूखा आता है, पैदावार कम हो जाती है, और मशक्क़त में वो लोग पड़ जाते हैं, बहुत मेहनत करते हैं लेकिन कुछ मिलता नहीं, शिद्दतिल मऊना, मेहनत बहुत करते हैं मिलता कुछ नहीं है, तकलीफ़ होती है, मेहनत बहुत हो जाती है, परेशान हो जाते हैं। और वह जौरी सुल्तान अलैहिम, उन पर बादशाह जुल्म करने लगता है, डंडी मारते हैं तो क्या होता है, बादशाह का जुल्म उन पर आ जाता है, ये दुनिया में हो रहा है। और आगे आइए, वलम यमनाउ ज़कात अमवालिहिम इल्ला मुनिउल क़त्रा मिन अस-समा वलौलल बहाइम लम यमतरू, और जब कोई कौम ज़कात रोक लेती है
तो अल्लाह आसमान से बारिश रोक लेता है। हाँ, अगर जानवर ना होते तो इन पे बारिश कुछ भी ना बरसाता, थोड़ी बहुत होती वो भी जानवरों की वजह से होती है। अल्लाह जानवरों के लिए बारिश, अब बताइए कितनी शर्म की बात है कि मुसलमान के लिए बारिश नहीं और जानवरों के लिए बारिश। कब होता है, कब बारिश रुक जाती है? जब लोग जकात रोक लेते हैं, जकात रोक लेते हैं। और वलम यनकुदु अहदल्लाहि व अहद रसूलिही इल्ला सल्लतल्लाहु अलैहिम अदुवन मिन गैरिहिम। और जब लोग अल्लाह और उसके रसूल का अहद तोड़ देते हैं, किसी कौम से, अगर किसी कौम से मुसलमानों का अहद है कि हम तुमसे जंग नहीं करेंगे, किसी मुल्क से और किसी हुकूमत से मुसलमानों का पैक्ट है, ट्रीटी है कि हम तुमसे जंग नहीं करेंगे, अमन, जब मुसलमान इस अहद को तोड़ते हैं, साजिश करते हैं उस मुल्क के खिलाफ, चाहे वो मुसलमानों का नहीं गैर मुस्लिमों का मुल्क हो, जब उनके साथ मुसलमान अपने अहद को तोड़ते हैं जो अल्लाह और उसके रसूल का अहद है, क्या होता है? उन पर अल्लाह ताला दुश्मनों को गालिब कर देता है। मुसलमानों के लिए जायज़ नहीं है कि किसी गैर मुस्लिम मुल्क से अगर मुसलमान मुल्क का मुआहदा हो उस मुआहदे को तोड़ें। जब तोड़ते हैं तो दुश्मन मुसलमानों पर गालिब हो जाते हैं, दुश्मनों का गलबा हो जाता है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इल्ला सल्लतल्लाहु अलैहिम अदुवन मिन गैरिहिम, उनके गैर को, उन पर अल्लाह ताला दुश्मन को गालिब कर देता है, मुसल्लत कर देता है। फअखदु बादा मा फी अयदीहिम, और उनके हाथ की चीज़ वो छीन लेता है, उनका हक उनसे छीन लेता है। आप गौर करें क्या हाल है मुसलमानों का आज, कि अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं कि दुश्मन गालिब आ जाता है और उनके हाथ की चीज़ उनसे छीन लेता है। और फरमाते हैं कि वमा लम तहकुम अइम्मतुहुम बिकिताबिल्लाह व यतखय्यरु मिम्मा अनज़लल्लाह इल्ला जअलल्लाहु बअसहुम बैनहुम। और जब मुसलमानों के इमाम, यहाँ के उलमा, मुसलमानों के हाकिम, मुसलमानों के काजी और मुफ्ती, जब अल्लाह की किताब छोड़ के कुछ और फैसले करने लग जाते हैं और अल्लाह ने जो इल्म नाजिल किया है उसको नहीं चुनते, उसको इख्तियार नहीं करते हैं, उसको तरजीह नहीं देते हैं, कुछ और शरीयत अपने लिए अपना लेते हैं, तो फिर अल्लाह ताला आपस में इनको लड़ा देता है, मुसलमानों को आपस में लड़ा देता है, मुसलमानों में आपस में बाहम जो है ग्रोहबंदी और झगड़े हो जाते हैं जब शरीयत के मुताबिक फैसले नहीं होते हैं। क्या हाल है, आप बताइए कौन सी चीज़ नहीं है मुसलमानों में? इसके बाद ज़िल्लत अगर नहीं आए तो ये दुनिया में, और आखिरत का अज़ाब तो अलग है। दुनिया में ये ज़िल्लत आती है, दुनिया में महकूमी, मज़लूमी, ज़िल्लत, बारिश की कमी, मौत, बीमारियाँ क्यों आ रही हैं? ये गुनाहों की वजह से आ रही है, गुनाहों की वजह, बाज़ औक़ात आजमाइश के तौर पर भी आती है। लेकिन यहाँ हदीस बताती है कि आदमी के, मुसलमान के बदआमाल, बदअमली की वजह से भी ऐसा होता है। और आगे आइए, बाज़ औक़ात बाज़ गुनाहों की वजह से चेहरे बिगाड़ दिए जाते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, वल्लज़ी नफ्सी बियदी, उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, लयबीतन नास मिन उम्मती, एक वक्त आएगा कि मेरी उम्मत के कुछ लोग रात ऐसे हाल में गुजारेंगे, अला अशरिन व बतरिन व लअबिन व लहविन, सरकशी में, घमंड तकब्बुर में, खेल तमाशे में, मौज मस्ती में अपनी रातें गुजारेंगे। क्या हाल है मुसलमानों का, खेल में, खेल तमाशों में और हराम कारियों में, शरारत में, तुगयानी में, शरीयत की मुखालिफत में और अल्लाह के हुक्मों को तोड़ने में रातें गुजारेंगे। क्या होगा, फयुसबिहु क़िरदतन व खनाज़ीर, सुबह होगी तो वो बंदर और खिंजीर बना दिए जाएंगे। खिंजीर सुअर को कहते हैं, बहुत बुरा लगता है लफ्ज़, लेकिन खिंजीर लोगों को मालूम नहीं क्या माने इसके, पिग, स्वाइन। सुबह होगी तो इनकी रातों के गुनाहों की वजह से क्या होगा, ये इनके चेहरे बिगाड़ दिए जाएंगे, बंदर और खिंजीर बना दिए जाएंगे। क्यों, बिस्तिहलालिहिमुल महारिम, हराम चीज़ों को हलाल कर लेने की वजह से। ये क्या करेंगे, क्या गुनाह होगा, क्यों होगा ऐसा, उनके हराम चीज़ों को अपने लिए हलाल कर लेने की वजह से, इतने उसमें खो जाएंगे गोया कि वह हराम नहीं हलाल है, इतने आदि हो जाएंगे उनके। वत्तिखादिहिमुल कैनात, और गाने वालियों को इख्तियार करने की वजह से, उनके यहाँ गाने वालियाँ होंगी, इस वजह से क्या होगा,
ऐसी सज़ा मिलेगी। वह शुरबिहिम अल-खम्र शराब पीने की वजह से, वह अकलिहिम अर-रिबा सूद खाने की वजह से, वह लुबसिहिम अल-हरीर रेशम पहनने की वजह से, गाने वालियों की वजह से, अल्लाह की शरीयत में हराम को हलाल कर लेने की वजह से, रिबा खाने की वजह से और शराब पीने की वजह से और रेशम पहनने की वजह से ये जानवर बना दिए जाएंगे। एक रिवायत में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये इमाम अहमद इब्ने हंबल की किताब उनके ज़वायद में रिवायत मौजूद है और ये हसन दर्जे की रिवायत है। इमाम अहमद के बेटे अब्दुल्लाह ने इसको ज़वायद इमाम अहमद में ज़िक्र किया है। तिर्मिज़ी की रिवायत में है कि आसमान से मेरी उम्मत में कज़्फ़ होगा, पत्थर बरसेंगे और मस्ख होगा, चेहरे बिगाड़ दिए जाएंगे और ज़मीन धंसेंगी। क्यों होगा? सहाबी ने पूछा। आपने फरमाया इदा ज़हरतिल क़ैनात वल मआज़िफ व शुरिबतिल ख़ुमूर, जब गाने वालियाँ और म्यूज़िक के इंस्ट्रूमेंट्स आम हो जाएंगे और जब शराबें खुल के पी जाने लगेंगी। ज़रा सी पिकनिक है, इन्जॉयमेंट है, न्यू ईयर है, शराब पी रहा है मुसलमान, ऑफिस है शराब पी रहा है, पार्टी है, मीटिंग है, नाच रहा है, गा रहा है, ऑर्केस्ट्रा में जा रहा है, पब्स में जा रहा है, हलाल और हराम की कोई तमीज़ नहीं, कॉल सेंटर है, गलत गलत रिश्ते कायम कर रहा है, नाच गाने जिनाकारियाँ सारी चीज़ें आम हैं आज, क्या होगा? चेहरे बिगाड़ दिए जाएंगे, बंदर और सुअर के चेहरे कर दिए जाएंगे। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। और बाज़ गुनाह ऐसे होते हैं कि बंदे से ईमान का नूर ही छीन लिया जाता है, अल्लाह हम सबको बचाए इससे। बाज़ गुनाह हैं जिनकी वजह से आदमी के ईमान का नूर छीन लिया जाता है। इब्ने अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु अपने बेटों से कहा करते थे मन अराद मिनकुम अल-बा'अ तज़व्वजनाहु, जो तुम में से शादी के लायक हो जाएगा, निकाह के लायक हो जाएगा, हम फौरन उसका निकाह कर देंगे, बाप बेटे का निकाह फौरन कर देंगे। क्यों? क्योंकि ला यज़नी मिनकुम ज़ानिन इल्ला नज़अ अल्लाहु मिनहु नूरल ईमान, इसलिए कि जो भी ज़िना करता है अल्लाह ताला उससे ईमान का नूर छीन लेता है, जो भी ज़िना करता है उससे अल्लाह ताला ईमान का नूर ही छीन लेता है। फ़इंशा रद्दहु व इंशा अयमनाहु मनाहु, फिर अल्लाह चाहे तो उसको वापस देगा ईमान का नूर या तो नहीं देगा कभी उसको। आप बताइए, ईमान का नूर ही आदमी के पास नहीं, क़ियामत के दिन पुल सिरात पर कैसा चलेगा वो? वो हर आदमी क़ियामत के दिन पुल सिरात पर अपने ईमान के नूर की उस रोशनी में चलेगा, उस नूर में चलेगा, उस उजाले में चलेगा। अल्लाह ताला जिना की वजह से ईमान का नूर छीन लेता है। आज कितने लोग हैं जिनके नज़दीक जिनाकारी बड़ी चीज़ नहीं है, तो कौन शादी करेगा? इतना शादी से पहले कुछ रिश्ते रखो, फिर शादी करना है, घर में अलग बाहर अलग, कई लोग हैं ऐसे। कितने लोग हैं जिनके लिए निगाह का जिना कोई जिना नहीं है? कितने लोग ऐसे हैं जो आज बेहयाई की ज़िंदगी गुजार रहे हैं? फ्रीडम है, फ्रेंडशिप है, क्या कुछ नहीं है। आज आज़ादी इतनी हो चुकी है कि इस्लाम ने जो हया बताई थी, मर्द और औरत में फ़र्क बताया था, मुसलमानों की माँ उम्महातुल मोमिनीन है, उनसे कहा जा रहा है तुम पर्दे की आड़ से उनसे बात करना है। मुसलमानों की माँ है, पर्दे की आड़ से, माँ को भी आड़ से, पर्दे की आड़ से। और आज मुसलमान ये है कि आज उसको कोई एहसास नहीं है हिजाब का, ना औरतों में एहसास है, ना मर्दों में एहसास है। निकाह हो रहा है, लड़की भाग रही है, दुपट्टा कहाँ जा रहा है उसके पीछे, लड़का भाग रहा है हल्दी लेके उसके पीछे, होता है कि नहीं होता है? इतनी जलील हो चुकी मुसलमान कौम, माँ भी देख रही है, बाप भी देख रहा है, क्या मजाल है कुछ बोले, दयूस है ये, इसको दयूस कहा गया है और आगे आएगी उसका नुकसान क्या है, बेपर्दगी, क्या है, कोई हया नहीं। बाप देख रहा है बेटी जा रही है कॉलेज जा रही है, बेपर्दगी के साथ जा रही है, ऐसा लिबास कि बाप भी देखने को शर्माए उसको, बाप भी अपनी बेटी को निगाह भर के नहीं देख सकता, ऐसा लिबास पहन के जा रही कॉलेज को, वो बस न्यूज़पेपर में से एक निगाह हटा के देखता है बेटी जा रही है बाइक पे, अभी वापस से न्यूज़पेपर में दयूस की तरह देखना शुरू करता है, क्या हिम्मत है उसकी बोले भाई, वो अपनी ज़िंदगी जी रहे हैं, मैं अपनी ज़िंदगी जी रहा हूँ, सारे खर्चे उनको दे रहा हूँ, उनका एजुकेशन सब कुछ कर रहा हूँ, सब खर्च करके अपनी जहन्नम का ईंधन खरीद रहा हूँ।
ये गुनाह ये नुकसानात हैं। अल ईमान में इब्न अबी शैबा ने इस रिवायत को नकल किया है कि जिना की वजह से ईमान का नूर छीन लिया जाता है। अल्लाह ताला मुसलमानों को जागने की तौफीक अता फरमाए। गुनाह से मुतालिक कुछ गलतियां मुसलमानों में आम हैं, आइए देखते हैं ये क्या चीज़ें हैं। गुनाह मुसलमान गुनाह के बारे में बहुत सारी गलतियों में मुब्तला हैं, वो क्या गलतियाँ हैं। नंबर एक, गुनाह को हल्का समझना है। बहुत सारे लोग गुनाह को इतना अहम नहीं समझते हैं, मतलब गुनाह तो है क्या है, कुफर थोड़ी है। गुनाह को हल्का समझना ये खुद एक गुनाह है, गुनाह को हल्का समझना खुद गुनाह है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इयाकुम व मुहक्करात अज़्ज़ुनूब, खबरदार छोटे छोटे गुनाहों से भी बचते रहे। फ़इन्नहुन्ना यजतमिना अला अर्रजुल हत्ता युहलिकन्नहु, हत्ता युहलिकन्नहु, इसलिए कि छोटे छोटे गुनाह भी जब जमा हो जाते हैं तो गुनाह करने वाले को हलाक कर देते हैं। छोटा गुनाह है तो छोटा ही गुनाह है, लेकिन छोटे छोटे गुनाह जब जमा हो जाते हैं तो जमा होने के बाद ये हलाक करते हैं। इसकी मिसाल आपने बयान की, कैसे मिसाल बयान की आपने, कब कहा, कमथल कौम नज़लु अर्द फलातिन फहज़र सनीउल कौम, जैसे एक कौम है एक इलाके में उसने पड़ाव डाला तो खाने का वक्त आया, खाने का वक्त आया, खाना पकाने का वक्त आया। फजाल रजुल यंतलिकु फयजीउ बिलऊज व रजुल यजीउ बिलऊज, तो हर आदमी जो लोग गए थे काफिले में, हर आदमी ने जाके एक एक लकड़ी, एक एक लकड़ी का टुकड़ा उठा के लाया, एक एक लकड़ी का टुकड़ा लाया उठा के। हत्ता जनाउ सवादन, फिर वो सारे छोटे छोटे लकड़ी के टुकड़े जमा किए गए। फअज्जजु नारन, और फिर उस पर आग जलाई गई। वह अंदजु मा कदफू फीहा, और फिर उसमें जो डाल दिया गया था उससे जो कुछ उन्होंने पकाना था पका लिया। बताए छोटी लकड़ी है क्या जलाएगी, लेकिन छोटी छोटी लकड़ियां अगर जमा की जाएं, लकड़ी के छोटे छोटे टुकड़े अगर जमा कर दिए जाएं तो उससे बहुत बड़ी आग बन सकती है। ये मिसाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी कि छोटे छोटे गुनाह जब जमा हो जाते हैं तो एक आदमी को जहन्नम में जलाने के लिए काफ़ी है। छोटे गुनाह को छोटा नहीं समझे, छोटा ही तो गुनाह है। किसी पराई औरत को देख लिया तो क्या होता है, छोटा है, कुछ बड़ा मामला नहीं है, दैट सीरियस थोड़ी लेने का रहता है। किसी से अगर हाथ मिला लिया औरत से, क्या बड़ी बात है, किसी को अगर छू लिया तो क्या है। तो बहुत सारे गुनाह हैं, मुसलमान उसको छोटा समझते हैं, उतना ज़्यादा अहमियत नहीं देते हैं, लेकिन ये बहुत बड़े गुनाह हैं। आज बहुत सारे पढ़े लिखे तबके में, कॉलेजेस में, कॉल सेंटर्स में आदमी इसको बड़ा नहीं समझता है, बड़ा नहीं समझता है। ये मुसद अहमद की रिवायत है। एक रिवायत में इब्ने मसूद कहते हैं, इन अलमुमिना, आदमी अपने ईमान के बारे में सोचे, फरमाते इन अलमुमिना यरा ज़ुनूबहु कअन्नहु क़ाइदुन तहत जबलिन यखाफ़ु अन यक़ा अलैह। मोमिन का हाल ये होता है कि वो अपने गुनाह के बारे में ऐसा डरता रहता है गोया कि एक पहाड़ के नीचे बैठा है और उसको डर लगा हुआ है कि कहीं ये पहाड़ उसके ऊपर तो नहीं गिर जाता है। गुनाह के बारे में मोमिन बेफिक्र नहीं होता, वो डरता रहता अपने गुनाह से। लेकिन कहते हैं कि वह इन अल्फाजिर, और एक रिवायत में वह इन अल मुनाफिक। मुनाफिक का हाल क्या होता है, कहते हैं मुनाफिक का हाल ये होता है, यरा ज़ुनूबहु कज़ुबाबिन मर्रा अला अनफिही, कहते मुनाफिक ऐसा होता है वो गुनाह को ऐसा समझता है जैसे मक्खी उसकी नाक पर बैठी हुई है। और कहते हैं फ़काल अभी हाकदा, वो ऐसा करके उसको उड़ा देता है। मुनाफिक अपने गुनाह को कैसा समझता है, बस नाक पर मक्खी बैठी थी ऐसा उड़ा दिया उसने, गुनाह की कोई परवाह नहीं करता है, गुनाह की कोई परवाह नहीं करता है, ये मुनाफिक का हाल होता है। तो छोटे गुनाह बड़े गुनाह, आदमी को चाहिए गुनाहों से बचे, इसलिए कि गुनाह हलाक करते, गुनाह को छोटा नहीं समझना चाहिए। नंबर दो, बहुत सारे लोग इस्लामी माशरे में गुनाह को देखते हैं, उससे उनको कोई होता है, उनको दुख नहीं होता है, बल्कि बाद लोगों का हाल ये होता है कि वो किसी को गुनाह में देखते हैं तो देख के खुश होते हैं। बच्चा अगर नाच रहा है और गा रहा है घर में तो बाद लोग खुश होते हैं, देख के देखो हमारा बच्चा फिल्म का गाना गा रहा है। गुनाहों पर खुश होना खुद एक गुनाह है। अल्लाह, और बाज़ औक़ात फैमिली पूरी बैठ के फिल्म देख रही है और उसमें घटिया चीज़ें भी देख रही है और बाप ऑफिस से आके देख रहा है मेरी फैमिली कितनी एक जगह बैठ के कितनी इतना इत्तेहाद है मेरी फैमिली में, ये पूरी एक फैमिली में सब मिल के फिल्म देख रहे, शर्म आना चाहिए उसको। अल्लाह ताला फरमाता है, इन अल्लज़ीन युहिब्बूना अन तशीअ अल फाहिशतु फिल लज़ीन आमनु लहुम अज़ाबुन अलीमुन फिद दुनिया वल आखिरा। वो लोग जो इस चीज़ को पसंद करते हैं कि मुसलमानों में बेहयाई फैले,
वो मुसलमानों में बेहयाई देखते हैं फैल रही है, उनको अच्छा लगता है, उस पर दुख नहीं होता है। लहुम अज़ाबुन अलीमुन फी दुनिया वल आखिरा, उनके लिए बहुत दर्दनाक अज़ाब है दुनिया में भी और आखिरत में भी है। आखिरत में नहीं सिर्फ, दुनिया में भी उनके लिए अज़ाब है। जो लोग ये चाहते हैं, ये पसंद करते हैं कि मुसलमान माशरा बेहयाई में मुब्तला हो, अब बताइए क्या ये कुरान की बातें हैं? ये सूरह नूर में अल्लाह ताला फरमाता है, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सलातुन, तीन लोग हैं, कद हर्रम अल्लाहु अलैहिमुल जन्नत, उन पर अल्लाह ताला ने जन्नत को हराम कर दिया है, जन्नत हराम कर दी अल्लाह ताला ने तीन लोगों के ऊपर। कौन है ये लोग? मुदमिनुल खम्र, शराब में हमेशा धुत रहने वाला, शराब में हमेशा धुत रहने वाला। वलआक, अपने माँ बाप से रिश्ता तोड़ने वाला, उनसे बदसलूकी करने वाला, जन्नत हराम है इनके ऊपर। वद्दयूस अल्लज़ी युक़िरु फ़ी अहलिही अल-ख़बथ, और वो दयूस बेगैरत आदमी जो अपने घर वालों में बेहयाई देख के भी चुप रहे, उस पर राज़ी हो जाए, चलने दे उसको, घर के अंदर बेहयाई को देख के उस पर राज़ी हो जाए, जन्नत उस पर हराम है। कोशिश ही नहीं करता कभी बताने की घर में, ऐसे आदमी को बेगैरत कहा गया है, ये मुसनद अहमद की रिवायत है। तीसरी चीज़, बाज़ लोग गुनाह करते हैं लेकिन एक बार गुनाह करने से तौबा फौरन नहीं करते हैं, बल्कि गुनाह को अपने लिए आदत बना लेते हैं, और गुनाह के बाद गुनाह, गुनाह के बाद गुनाह, गुनाहों पर अड़े रहते हैं, अड़े रहते हैं गुनाहों के ऊपर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, वैलुल अक्माइल कौल, बर्बादी है उन लोगों के लिए जो बातों को सुनी अनसुनी कर देते हैं। नसीहत उनको की जाती, भाई मत करो, सुनते हैं कान से, कान से निकाल देते, ये हराम है छोड़ दो भाई, ठीक है भाई छोड़ेंगे, लेकिन उनको कोई असर नहीं होता है। वैलुल अक्माइल कौल, बर्बादी है उन लोगों के लिए जो बातों को सुनते हैं लेकिन सुना अनसुना, एक कान से सुना एक कान से निकाल दिया। वैलुल लिल मुसिर्रीन, बर्बादी है गुनाहों पर डटे रहने वालों के लिए। अल्लज़ीना युसिर्रूना अला मा फ़अलू वहुम यअलमून, वो जो गुनाहों पर जमे रहते हैं जबकि उनको मालूम है गुनाह का अंजाम क्या है, जबकि उनको मालूम ये गुनाह जो हम कर रहे हैं। इसको इमाम अहमद ने रिवायत किया है। तो तीसरा मामला ये है कि बहुत सारे लोग जानते हैं, उनको बताया जाता है, लेकिन वो कभी गुनाह छोड़ने की कोशिश नहीं करते हैं, वो गुनाहों को अपने लिए आदत और दीन बना लेते हैं। नंबर चार, बाद लोगों का हाल ही होता है कि जब उनको गुनाह से मना किया जाए तो वो ज़िद में आके गुनाह करते हैं। मना किया जाए, भाई मत कर ऐसा है, मैं तो करूँगा, अरे गुनाह है, गुनाह तो गुनाह मैं करूँगा, ऐसे भी लोग होते हैं, ये घमंड की वजह से होता है। लेकिन इसका अंजाम क्या है? अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है बाद लोगों के बारे में, وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ, जब उससे कहा जाता है कि अल्लाह से डर, अल्लाह से डर, तो गुनाह पर उसका घमंड उसको और जमा देता है, उसका घमंड, उसका तकब्बुर उसको और ज़्यादा ज़िद पर लाता है और ज़्यादा वो गुनाह करता है। فَحَسْبُهُ جَهَنَّمُ وَلَبِئْسَ الْمِهَادُ, अल्लाह ताला फरमाता है ऐसे आदमी का ठिकाना जहन्नम है, उसके लिए जहन्नम ही काफ़ी है, और कैसा बुरा बिछौना है जहन्नम, आग का बिछौना कैसा बुरा बिछौना है। तो ये सूरह अल-बकरा में अल्लाह ने कहा है। तो बाद लोग ऐसे होते हैं कि उनका घमंड इतना ज़्यादा होता है कि कोई बेचारा आदमी उसको नसीहत करे तो वो उसकी नसीहत को मानने में अपनी बेइज्जती महसूस करता है, बोलता है चलो जाओ अपना रास्ता नापो, मैं जो कर रहा हूँ मैं करूँगा, हम देख के लेंगे, हम जो करना है करेंगे, या हम करेंगे तुम बोलोगे तो हम करेंगे, गलत रहना तो हम करेंगे। ये घमंड की वजह से आदमी गुनाह करता है, ये भी बहुत बड़ी हलाकत है। आदमी को चाहिए कि वो एतराफ़ करे, हाँ भाई मैं गलत कर रहा हूँ, दुआ करो अल्लाह से अल्लाह मुझको माफ़ करे, अल्लाह से दुआ करो मुझको अल्लाह तौबा की तौफीक दे, अल्लाह मुझको माफ़ करे। आदमी इसे अल्लाह से माफ़ी मांगे, माने कि मैं गलत हूँ, माने कि मैंने गलती की है, ये भी आदमी के लिए तौबा में मददगार होता है, छोड़ने में मददगार होता है। लेकिन टोकने के बाद और डट के गुनाह करना, ऐसा आदमी अब मना करने वाले की मुखालिफत नहीं कर रहा है, वो अल्लाह की मुखालिफत कर रहा है, ये ज़्यादा बड़ा गुनाहगार है, ये गुनाह से बड़ा गुनाह है कि आदमी गुनाह के बाद डटे, उसके ऊपर साबित करे कि मैं जो कर रहा हूँ सही है। नंबर पाँच, बाज़ लोग अपने गुनाह करते हैं और गुनाहों को आम करते हैं, डिस्कस करते हैं उसको, शर्म महसूस नहीं करते गुनाह के बारे में। एक गुनाह छुप के किया था लेकिन गुनाह के बारे में
اللہ کا خوف تو دور کی بات، اللہ کے بندوں سے شرم بھی محسوس نہیں کرتے ہیں اور آپس میں گناہوں کو ڈسکس کرنے میں فخر محسوس کرتے ہیں کہ کل میں نے یہ شراب پیا، کل میں نے فلاں کے ساتھ میں بدکاری کی، کل میں نے یہ غلط کام کیا۔ ایک بندے کو وہ نہیں معلوم تھا، لیکن یہ آدمی اپنا گناہ لوگوں میں بیان کرتا پھرتا ہے فخر کے طور پر کہ دیکھو میں نے ایسا کیا ہے۔ بہت سارے لوگ نکاح کے بعد اپنی نکاح کی زندگی بیوی کے ساتھ دوستوں میں بیان کرتے، شرم کی بات ہے، یہ بہت شرم کی بات ہے، جائز نہیں ہے۔ اس طرح سے ساری تفاصیل بیان کرتے ہیں، بتا رہے کیا ہوا تیرے نکاح میں، پوری باتیں بیان، شرم ہے، حیا کی چیز ہے اسلام میں، جائز نہیں ہے کہ وہ اپنے گھر کی بات باہر دوستوں میں بیان کریں، اور اس کو جو ہے مذاق سمجھا جاتا ہے، یہ جائز نہیں ہے، یہ جائز نہیں ہے۔ اسلامی معاشرہ آج کتنا برا ہو چکا ہے، آپ سوچیے کیسا اللہ کا عذاب نہیں آئے گا، کیسا اللہ کی طرف سے پکڑ نہیں آئے گی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کل امتی معافن الا المجاہرین، میری امت سب کو اللہ معاف کرتا رہتا ہے، سب کے لیے اللہ کی طرف سے عفو کا معاملہ، سب کے لیے اللہ کی طرف سے ایک معافی کا معاملہ ہے، سوائے مجاہرین کے۔ مجاہرین کے، مجاہرین کون ہیں؟ آپ نے فرمایا وَإِنَّ مِنَ الْجِهَارِ أَن يَعْمَلَ الرَّجُلُ بِاللَّيْلِ عَمَلًا، جہار یہ ہے کہ ایک آدمی رات کے اندھیرے میں گناہ کرے، ثُمَّ يُصْبِحُ اور صبح ہو، وَقَدْ سَتَرَهُ اللَّهُ تَعَالَى، حالانکہ اللہ نے اس کے اوپر پردہ ڈال دیا تھا، اس کا گناہ بندوں سے چھپا ہوا تھا، گناہ کیا اس نے، غلط کام کیا، لیکن گناہ چھپا ہوا تھا، اللہ نے اس کے گناہ کو چھپائے رکھا تھا، لیکن فیقول، صبح جب ہوتی ہے تو کیا کہتا ہے، فیقول عملت البارحة کذا وکذا، آج رات میں نے ایسا اور ایسا گناہ کیا، وقد بات یسترہ ربہ، حالانکہ رات میں اللہ نے اس کے گناہ کو چھپا دیا تھا، ویصبح یکشف ستر اللہ عنہ، اور صبح ہوتی ہے تو یہ کیا کرتا ہے، اللہ کے پردے کو خود ہی پھاڑ کے ہٹا دیتا ہے۔ بعض علماء نے کہا، یہ بخاری مسلم کی روایت ہے، کہ قیامت کے دن بعض بندے، اللہ تعالیٰ، گناہگار بندے ہوں گے وہ، اللہ تعالیٰ سارے بندوں سے چھپا کے ان سے حساب کرے گا، اس سے کہے گا تو نے یہ گناہ کیا، تو نے یہ گناہ کیا، تو نے یہ گناہ کیا، کہے گا ہاں میں نے کیا، یہ کیا، یہ کیا، سارے گناہوں کا اعتراف کرے گا۔ اللہ تعالیٰ اس سے کہے گا میں نے دنیا میں بھی تیرے گناہ چھپائے تھے، آج بھی میں تیرے گناہ چھپاتا ہوں، اور آج میں تجھ کو معاف کر دیتا ہوں۔ اس کا حساب بندوں کے سامنے نہیں کرے گا۔ علماء نے کہا یہ چیز اس کو نصیب نہیں ہوگی، ساری مخلوق کے ساتھ سامنے ذلیل ہوگا، دنیا میں اس نے بتایا تھا وہاں بھی ذلیل ہوگا۔ تو میرا ہر امتی ممکن ہے اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو چھپا لے، لیکن اگر آدمی اپنے گناہوں کا خود لوگوں میں تشہیر کرتا پھرتا ہے تو ایسے آدمی کا کیا ہے، ایسا آدمی اللہ کی طرف سے عفو کا معاملہ اس کے لیے نہیں ہوگا، اس نے اپنا پردہ خود چاک کیا، اللہ اس کو سب کے سامنے ذلیل کرے گا۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ چھ، بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جیسے ہی ان کو گناہ کا موقع ملتا ہے وہ تھوڑا بھی سوچتے نہیں، فوراً گناہ میں چلے جاتے ہیں، کہ ایک آدمی کم سے کم سوچے تو صحیح نہیں ہے، گناہ ہے، رکنا ہے، کوشش تو کرے رکنے کی، لیکن بعض بندے ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو گناہ سے لڑنے میں کوئی کوشش وہ نہیں کرتے ہیں، ایسے بندوں کا کیا حال ہوگا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں حضرت ثوبان، کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَأَعْلَمَنَّ أَقْوَامًا مِنْ أُمَّتِي، میں اپنی امت کے بعض لوگوں کو جانتا ہوں، يَأْتُونَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ بِحَسَنَاتٍ أَمْثَالِ جِبَالِ تِهَامَةَ بَيْضًا، خوب ڈھیر سارے اعمال لے کر آئیں گے، تِهَامَة کے پہاڑ کے اتنے اعمال لے کر آئیں گے، نیکیاں لے کر آئیں گے، فَيَجْعَلُهَا اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ حَبَاءً مَنْثُورًا، اللہ عز و جل ان نیکیوں کو مٹی اور دھول بنا کے اڑا دے گا، ان نیکیوں کو دھول بنا کے اڑا دے گا۔ قال ثوبان، کہتے ہیں میں نے پوچھا یا رسول اللہ صفہم لنا، اے اللہ کے رسول وہ کون بندے ہم کو بتائیے تو صحیح، ان کی صفت بتائیے، جلہم لنا اللہ نکون منہم ونحن لا نعلم، ان کی صفات ہم کو واضح کر کے بتلائیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم انہی میں شامل ہو جائیں اور ہم کو معلوم بھی نہ ہو کہ ہم وہ لوگ ہیں، بتائیے ہم کو کون ہیں وہ لوگ۔ آپ نے فرمایا اما انہم اخوانکم ومن جلدتکم، یہ تمہارے بھائی ہی ہوں گے، یعنی مسلمان ہوں گے، اور تمہاری جلد والے ہوں گے، تم ہی میں سے ہوں گے، تم ہی میں سے ہوں گے،
وَيَأْخُذُونَ مِنَ اللَّيْلِ كَمَا تَأْخُذُونَ, وہ رات میں عبادت کریں گے جیسا تم کرتے ہو, رات میں عبادت بھی کریں گے. وَلَكِنَّهُمْ أَقْوَامٌ إِذَا خَلَوْا بِمَحَارِمِ اللَّهِ انْتَهَكُوهَا, لیکن یہ وہ لوگ ہوں گے کہ جیسے ہی ان کو اللہ کی حرام چیز کرنے کا موقع مل جائے وہ کبھی موقع چھوڑتے نہیں تھے. حرام کام کا جیسے ہی موقع آ گیا وہ تھوڑا بھی پسو پیش نہیں کرتے تھے, حرام کام میں کبھی وہ پیچھے نہیں رہتے تھے. وہ حرام عبادت کر رہا ہے ادھر, لیکن یہاں عبادت کر رہا ہے, یہاں حرام کر رہا ہے, کہ حرام میں کبھی پیچھے ہٹنے کی کوشش نہیں کرتے تھے. جیسے گناہ کا موقع مل گیا فوراً گناہ کر دیا, ذرا سوچا نہیں کہ گناہ ہے نہیں کرنا چاہیے, کوشش نہیں کی اپنے آپ کو بچانے کی. تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جب بھی ان کو اللہ کی حرام چیزیں اور ان کے بیچ میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی تھی, فوراً وہ حرام کام کر لیتے تھے. ان لوگوں کی نیکیاں قیامت کے دن دھول بنا کے اڑا دی جائے گی, اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. یہ ابن ماجہ کی روایت ہے اور صحیح روایت ہے. بعض اوقات گناہ میں ایک آدمی دوسروں کے لیے نمونہ بنتا ہے, سماج میں گناہ کرتا ہے ایک آئیڈیل بن جاتا ہے, لوگ اس کو دیکھ کے گناہ سیکھنے والے بنتے ہیں. ایسے آدمی کا کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, لا تقتلوا نفس ظلما الا كان على ابن آدم الاول كفل من دمها. جب بھی کوئی قتل زمین پر ہوتا ہے تو آدم کے بیٹے, پہلا بیٹا آدم علیہ السلام کا بیٹا قابیل, اس قتل کا گناہ اس کے بھی اعمال نامے میں ہوتا ہے. کیوں؟ لِأَنَّهُ أَوَّلُ مَن سَنَّ الْقَتْلِ, اس لیے کہ وہی ہے جس نے سب سے پہلے قتل کا طریقہ نکالا. جو آدمی ایک گناہ کا طریقہ نکالتا ہے اور لوگ اس کو دیکھ کے گناہ کرتے ہیں, یہ بے نمازی ہے, گھر والے دیکھ رہے ہیں یہ بے نمازی, گھر والے بھی بے نمازی, اس کو دیکھ کے اگر وہ بے نمازی ہیں, ان کی بے نمازی بننے کی ہمت بڑھ رہی ہے, ان کے بے نمازی ہونے میں اس کا بھی دخل ہے اور اس کے اوپر بھی گناہ آئے گا. یہ کوئی گناہ کر رہا ہے, لوگ اس کو دیکھتے ہیں, فلاں بھی کرتا ہے تو ہم بھی کریں گے, اگر اس کے گناہوں کی وجہ سے دوسروں کے گناہ کرنے کی ہمت بڑھتی ہے تو ان کے گناہ کا اس پر بھی حصہ رہے گا. کیوں؟ اس لیے کہ وہ عمل سے اس گناہ کی دعوت دے رہا ہے. کتنی سخت بات ہے, آدمی اپنا ہی بوجھ لے کیا کم ہے, دوسروں کا بھی بوجھ اس کے اوپر آ جائے, کتنی سخت بات ہے. تو یہ دوسروں کے لیے گناہ میں نمونہ بننا, اس کا یہ نقصان ہے. یہ بخاری مسلم کی روایت ہے. بلکہ اس سے زیادہ ذلیل آدمی وہ ہے جو دوسروں کو گناہ کی دعوت دے, دوسروں کو بھی گناہ کی دعوت دے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من دعا الى ضلالت کان علیہ من الاثم مثل آثام من تبعہ, جو کسی گمراہی کی طرف لوگوں کو دعوت دیتا ہے, بدعت کی طرف, چلو گناہ کی طرف جائیں گے, بے حیائی کی فلمیں دیکھنے جائیں گے, چلو عید کے بعد کتنے لوگ ہیں فلمیں دیکھنے جائیں گے, کوئی ہے بدعات میں لے جا رہا ہے درگاہ پر جا کر شرکیات کے لیے لے جا رہا ہے, کوئی ہے جو کلب میں لے جا رہا ہے چلو جائیں گے وہاں پر, کوئی ہے جو مسلمان کو کہیں اور غلط جگہ لے جا رہا ہے, بدعات میں لے جا رہا ہے, جلوس میں لے جا رہا ہے. تو جو بھی جس چیز کی دعوت دیتا ہے جو اللہ اور اس کے رسول نے منع کیا ہے, جس کی اسلام میں گنجائش نہیں ہے, چاہے وہ محرمات ہوں جو ممنوع ہیں یا بدعات ہوں جو دین سمجھ کے کی جاتی ہے, تو ایسے آدمی کے بارے فرماتے, من دعا الى ضلالت, جو گمراہی کی طرف بلائے, کان علیہ من الاثم من آثام مثل آثام من تبعہ, جو بھی اس کے پیچھے چلے گا ان سب کے گناہ اس کو ملیں گے, ان سب کے گناہ کا اس پر, اس کے اعمال نامے میں اساروں کے گناہ آئیں گے. لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا, اور گناہ کرنے والوں کے گناہ سے کچھ کم نہیں ہوگا, وہ تو گناہ گار رہے ہیں, ان کا گناہ اس پہ بھی آئے گا. ایک آدمی 10 آدمیوں کو اگر بدعتی بناتا ہے, ان 10 بدعتوں کا گناہ اس پہ بھی ہوگا اور اس کا اپنا گناہ الگ ہے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اس لیے آدمی کو چاہیے کہ دین کی دعوت دے تو علم کے ساتھ دے. اس لیے آدمی کو چاہیے کہ اگر خود گناہ گار ہے توبہ کرے, کم سے کم دوسروں کو گناہ کی دعوت نہ دے, دوسروں کو گناہ کی دعوت نہ دے. یہ مسلم کی روایت ہے. بعض اوقات آدمی دنیا میں جب مال و دولت اس کے پاس آتا ہے تو یہ سمجھنے لگتا ہے کہ اللہ کی نعمت ہے. کبھی اللہ کی نعمت ہوتی ہے, کبھی نہیں بھی ہوتی ہے. اگر اس کی زندگی میں تقویٰ ہے, اگر اس کی زندگی میں دین ہے, اگر یہ پابند ہے اللہ کی شریعت کا, کتاب و سنت کا پابند ہے, حلال و حرام کی تمیز کر رہا ہے,
अल्लाह के हुक्मों को, अल्लाह की इबादत को पूरा कर रहा है, तब तो ठीक है, अल्लाह की नेमत कहा जा सकता है। लेकिन अगर ये हलाल और हराम की परवाह नहीं करता है, ये नमाजों को गारत कर रहा है, ये हराम कार्यों में मुब्तला है, ये अल्लाह की शरीयत का कोई लिहाज नहीं करता है, फिर इसके पास माल आ रहा है, तो ये माल क्या है? बहुत सारे लोग समझते हैं, घरों पे लिख के लगाते हैं, हादा मिन फ़ज़्ल रब्बी, ये मेरे रब के फ़ज़ल से है। लेकिन ये अल्लाह का फ़ज़ल नहीं है, ये अल्लाह की तरफ से रिदा नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इदा रअयत अल्लाह युति अल-अब्द मिन अद-दुनिया अला मआसीहि मा युहिब फइन्नमा हुवा इस्तिदराज। अगर अल्लाह ताला बंदे को बावजूद गुनाहों के बावजूद अगर दुनिया में कुछ देता है, बंदे की चाहतें पूरी करता चला जाता है, माल दौलत ये वो ओहदा इज्जत मिलता रहता है यहाँ पर, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ये अल्लाह की तरफ से एक ढील होती है, वो बंदा और गाफिल हो जाता है, और गाफिल होता है। और आप फरमाते हैं, ثم طلع رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما نسوا ما ذكروا به, जब उस कौम ने, अल्लाह की नाफरमान कौमों ने जब उनको नसीहत की गई थी, उस नसीहत को भुला दिया, उस नसीहत को भुला दिया, फतहना अलैहिम अबवाब कुल्ली शै, हमने हर नेमत के दरवाज़े उन पर खोल दिए, हमने आसाइश के दरवाज़े उन पर खोल दिए, हत्ता इदा फरिहू बिमा ऊतू अखदनाहुम बग्ततन, फिर जब वो उसमें मगन हो गए, उन नेमतों में मगन हो गए, अचानक हमने उनको पकड़ लिया, फ़इदा हुम मुबलिसून, तो वह हक्के बक्के रह गए, वह एकदम मायूस हो गए, अब कोई रास्ता ही उनके पास नहीं रहा, अजाब अल्लाह का अचानक आता है। इसलिए अगर दुनिया में गुनाहों के बावजूद, बेदीनी के बावजूद कुछ मिल रहा है, तो ये ढील है अल्लाह की तरफ से, अल्लाह की रिदा नहीं है। अल्लाह कैसे राज़ी होगा बेदीनी पर, आप बताइए। आदमी को तौबा करना चाहिए। ये मुसनद अहमद की और तबरानी की रिवायत है। इसी तरह से एक और गलती गुनाहों के बारे में ये है कि बाद लोग गुनाहों के बाद ये समझने लगते हैं कि अब हमारी मग़फ़िरत नहीं होगी, अब हमारी मग़फ़िरत नहीं होगी, हमारे बहुत गुनाह हो चुके हैं, अब क्या फ़ायदा, अब तो हमारी पूरी ज़िंदगी चली गई। बाज़ औक़ात बुढ़ापे में जाकर कुछ लोग ये सोचने लगते हैं कि अब क्या माफ़ करेगा अल्लाह, इतने गुनाह थोड़ी कोई माफ़ करता, एक गलती दो गलती माफ़ होगी। तो अल्लाह की रहमत से मायूस हो जाना ये कुफ्र है। कोई आदमी ये समझे कि अल्लाह ताला कभी मुझको माफ़ नहीं कर सकता है, तो ये क्या है, ये कुफ्र है। अल्लाह की रहमत से मायूस भी नहीं होना चाहिए, ये भी गुनाह के सिलसिले में गलती होती है। आदमी को ये यकीन रखना चाहिए कि चाहे आदमी के गुनाह कितने ही क्यों ना हो जाए, अल्लाह से अगर सच्चे दिल से तौबा करे, गुनाहों को छोड़ दे, तो अल्लाह माफ़ करता है। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है, वला तयअसु मिन रूहिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मायूस मत हो, अल्लाह की रहमत से मायूस मत हो, इन्नहु ला ययअसु मिन रूहिल्लाह इल्लल क़ौमुल काफिरून, अल्लाह की रहमत से तो काफिर लोग ही मायूस हो जाते हैं। यानी अल्लाह की रहमत से मायूस होना कुफ्र है। क्यों, अल्लाह क्यों माफ़ नहीं करेगा, अल्लाह माफ़ कर सकता है, अल्लाह की रहमत को कौन बंद कर सकता है। लेकिन वाकई बंदा सच्चे तौर पर अल्लाह की तरफ रुजू करे। बाद लोगों की ज़िंदगी पिछली बहुत गंदी होती है, अल्लाह के यहाँ आज पर एतबार है, ख़ात्मे पर एतबार है, चाहे पास्ट में कुछ भी हो। आप देखिए, एक रिवाज में एक गुनाहगार आदमी था, इमाम मुस्लिम ने इसको रिवायत किया है, उसने 99 कत्ल किए थे, 99। वो एक आबिद के पास गया, एक इबादत में बैठा हुआ था, उसके पास गया, कहा मेरे लिए तौबा है कि नहीं है। उसने कहा तेरी कैसे क्या तौबा, इतना डेंजर आदमी तू, इतने कत्ल किए तूने, तेरी तौबा नहीं है। उसको आया गुस्सा, उसने उसको भी कत्ल कर दिया। और 99 के क्या है, 2 डिजिट के कितने डिजिट हो गए, 3 डिजिट, 100 हो गए, 100 का आदत पूरा कर दिया। लेकिन उसकी बेचैनी ख़त्म नहीं हुई। फिर वो ढूंढते ढूंढते एक आलिम के पास गया, इल्म वाले के पास गया। उसने कहा हल ली मिन तौबा, मेरे लिए तौबा का कुछ रास्ता है कि नहीं है। उस आलिम ने कहा तेरे और तेरी तौबा के बीच में कौन आ सकता है, यानी तेरे लिए तौबा है, कौन बोलता है कि तौबा नहीं है, तौबा है। एक काम कर, ये इलाका अच्छा नहीं है, यहाँ का माहौल गलत है, गंदा है, यानी यहाँ रहेगा तो फिर वैसे ही हो जाएगा। तो एक काम कर, फलां इलाके में चला जा,
वहाँ अच्छे लोग हैं, उनके साथ रह और उन्हीं के साथ रहकर तू इबादत करता रहे। उस आदमी ने इस बात को लिया, तस्लीम किया और निकला तौबा की तकमील के लिए। चलते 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 रास्ते में उसको मौत आ गई, मर गए रास्ते में। अल्लाह ताला ने दोनों फरिश्ते भेजे, रहमत के भी फरिश्ते भेजे और अजाब के भी फरिश्ते भेजे, और कहा लेके आओ। अब अल्लाह को मालूम है, लेकिन अल्लाह फरिश्तों को सिखाना चाह रहा है। अल्लाह की रहमत इंसानों को मालूम हो तो फरिश्तों को भी तो मालूम हो, देखने मिले। कुछ फरिश्ते बोले हमको बुला ले जाने के लिए, हम आ लेने को। बोले नहीं, हमको भी बुला ला, हम ले जाएंगे इसको। अजाब के फरिश्ते लेने के लिए आए, बोले हम ले जाएंगे। रहमत के फरिश्ते आए, वो कह रहे हैं हम ले जाएंगे, क्योंकि दोनों को जो हुक्म दिया वो पूरा करने वाले हैं। अल्लाह ने एक तीसरे फरिश्ते को भेजा फैसला करने के लिए। उस फरिश्ते ने आके कहा, एक काम करो, तुम इसकी ज़मीन नापो, ये यहाँ मरा है, जहाँ से आया है वो डिस्टेंस देखो, जहाँ जा रहा है वो डिस्टेंस देखो, और जिससे नज़दीक हो वो हिसाब के लोग ले जाएंगे। अगर बुरी ज़मीन के करीब हो तो अजाब के फरिश्ते ले जाएंगे, अगर अच्छी ज़मीन के करीब हो तो रहमत के फरिश्ते ले जाएंगे। एक रिवायत में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब आखिरी वक्त उसका आ गया तो गिरते वक्त उसने एक करवट उधर ले ली, फरिश्तों ने नापा तो बुरी ज़मीन से जितना वो करीब था वो डिस्टेंस ज़्यादा निकला, और अच्छी ज़मीन से जो डिस्टेंस था वो कितना निकला, कम। तो नज़दीक किसके है, वो अच्छी ज़मीन के, नेक लोगों की ज़मीन के। यानी इसने आधा सफ़र अपना, आधे से ज़्यादा, और आखिरी करवट जो थी वो उधर थी उसकी। तो उस फरिश्ते ने हुक्म दिया, उसने कहा कि देखो ये यहाँ करीब है, रहमत के फरिश्ते उसको ले जाएंगे। उलमा ने इससे कहा कि एक आदमी अभी पहुँचा नहीं है वहाँ पे, लेकिन हक के लिए चलने वाला हक को पाने वाले की तरह है। एक आदमी के अंदर अगर सच्ची तलब हो, अभी तो पहुँचा नहीं वहाँ पे, पहुँचता जाता, इबादत करता, मरता, फिर वो उसके बाद होता। जो आदमी सीधे रास्ते की हक की तलाश में निकला है, उसी में उसका खात्मा हो जाए, वो हक के पाने वाले की तरह, इसलिए कि उसकी सच्ची तलब उसके पाने का कायम मकाम है। इसको याद रखिए, उसकी सच्ची तलब, इतनी आदमी की तलब सही होना चाहिए। आदमी की सच्ची तलब भी अल्लाह के नज़दीक पाने की तरह है। आदमी के अंदर तौबा का जज्बा इंसान के लिए अल्लाह के हाँ उसको रहमत के फरिश्ते ले जाने लायक उसको बनाता है। तो अल्लाह ऐसा है, नन्या ने 100 मर्डर किया। इसमें उलमा ने कहा एक मुसीबत यहाँ देखने में मिलती है कि जहालत का फतवा अपने ऊपर भी बला लाता है, और आबिद पर आलिम की फजीलत ये है। इसलिए वो आबिद था, इबादत इबादत, बहुत सारे लोग बोलते हैं क्या इल्म इल्म के पीछे पड़े हैं, क्या इतनी तहकीक में जा रहे हैं, इतना तहकीक मत करो, चुपचाप अपनी नमाज पढ़ो, रोजे में लगो। वहाँ जान गई उसकी खुद की, क्यों गई, इसलिए कि उसने बगैर इल्म के बात की, और अगर ये मान लेता तो मायूस हो जाता। तो इल्म का न होना, सही इल्म का न होना दूसरे के लिए बेदीनी और अपने लिए हलाकत का जरिया है। और वह आलिम था, उसने सही रास्ता उसको बताया, उसके सही रहबरी की वजह से, अगर चाहे पहुँचा नहीं लेकिन इस सही रास्ते पे जाने की वजह से अल्लाह के यहाँ रहमत का हकदार बन गया। अल्लाह इतना रहीम है। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है, कुल या इबादियल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, ऐ मेरे बंदो जिन्होंने अपने ऊपर जुल्म कर लिया, अल्लाह की नाफरमानी गुनाहों की वजह से अपनी जानों पर जो जुल्म कर बैठे हैं, ऐ मेरे बंदो, ऐ नबी कहो मेरे बंदो से, ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से हरगिज़ मायूस मत होना, अल्लाह की रहमत से हरगिज़ मायूस मत होना। इन्नल्लाह यग़फिरु ज़ुनूबा जमीअ, अल्लाह तो वो है जो सारे गुनाहों को मगफ़रत कर सकता है, सारे गुनाहों की मगफ़रत कर सकता है। एक दो की बात कर रहे हो तुम लोग, अल्लाह तो वो है जो सारे गुनाहों को बख्श देता है, उसको कोई पूछने वाला नहीं है। क्यों, इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम, इसलिए कि वो तो है ही मगफ़रत करने वाला, रहम करने वाला। अल्लाह को कुछ चाहिए नहीं, अल्लाह है मगफरत, क्यों मगफरत करता, अल्लाह मगफरत करने वाला ही और कौन है। वमन यग़फिरु ज़ुनूबा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा है कौन जो मगफरत करे गुनाहों की, अल्लाह के सिवा कौन है। इन्नल्लाह यग़फिरु ज़ुनूबा जमीअ,
اور اللہ نے فرمایا کہ انہ ھو الغفور الرحیم, وہ بڑا مغفرت کرنے والا بڑا رحم کرنے والا ہے. ایک حدیث میں مسلم کی روایت ہے, غالباً بخاری میں بھی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے مخلوقات پیدا کیں تو اپنی رحمت کے 100 رحمت کو پیدا کیا اور اس کے 100 حصے کیے, رحمت کے 100 حصے کیے اور ایک حصہ مخلوقات میں بانٹ دیا. آپ فرماتے ہیں یہی وہ ایک حصہ ہے جو ساری مخلوق بلکہ جانوروں میں بھی بٹا ہوا ہے, اور یہی وجہ ہے کہ ایک جانور اپنے بچڑے پر اپنے بچے پر پاؤں نہیں دیتا ہے, رحم کرتا ہے. جانور بھی ماں ہیں, آپ دیکھیں بلی سے آپ بچہ چھینیے اس کا کیسا چلاتی ہو, پریشان ہو جاتی ہے. بچڑا چھین کے دیکھو آپ بچڑے کو, یعنی کیسا جانور اپنے بچے پر رحم کرتا ہے. انسان تو انسان ہے. یہ اس 100 حصے کی وجہ سے جو سارے مخلوق میں بٹا ہوا ہے, اور آپ نے فرمایا کہ وہ 99 حصے اللہ تعالیٰ نے قیامت کے دن رکھے ہوئے ہیں. اس سے اللہ تعالیٰ اپنے ایمان والے نیک بندوں پر رحم کرے گا. اللہ وہ ہے, اللہ سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انہ هو الغفور الرحیم, وہ بڑا مغفرت کرنے والا, وہ بڑا رحم کرنے والا ہے. وانیبوا الی ربکم واسلموا لہ, جہاں رحمت کا وعدہ کیا وہاں پر کہا وانیبوا الی ربکم, پلٹو اپنے رب کی طرف. اب تک ٹائم نہیں آیا, کب ٹائم آئے گا؟ الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق, اللہ تعالیٰ فرماتا کیا ایمان والوں کے لیے اب تک وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کے نازل کے ہوئے علم اور اللہ کی نصیحت کے لیے جھک جائیں؟ اب تک وقت نہیں آیا ہے. کب جھکیں گے ان کے دل؟ کب بڑھیں گے اللہ کی طرف؟ وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ, پلٹو مڑو لوٹو اللہ کی طرف اور اس کی فرما بردار بن جاؤ, اس کی باتوں پر ایمان لے آؤ, توبہ کرو اور اس کی فرما برداری اختیار کرو. من قبل ان یاتیکم العذاب ثم لا تنصرون, اس سے پہلے پلٹو, اس سے پہلے اللہ کے فرما بردار بن جاؤ کہ اللہ کے ہاں سے عذاب آ جائے پھر تمہاری کوئی مدد نہ کی جائے. اس سے پہلے پہلے وقت آنے سے پہلے کرو. واتبعوا احسن ما انزل الیکم من ربکم, اور وہ بہترین چیز جو تمہارے رب کی طرف سے نازل ہوئی ہے اس کی پیروی کرو. اللہ کی طرف سے قرآن آیا, اللہ کی طرف سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی آئی, اس قرآن و سنت کی پیروی کرو. وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنزِلَ إِلَيْكُمْ رَبِّكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ بَغْتَةً, اس سے پہلے کہ تم پر اچانک عذاب آ جائے. وَأَنْتُمْ لَا تَشْعُرُونَ, اور تم کو معلوم بھی نہ ہو, تم کو احساس بھی نہ ہو اور تم پر عذاب آئے, اچانک عذاب آ جائے. یہ قرآن کریم میں سورہ زمر میں اللہ نے کہا ہے. تو ایک انسان کو چاہیے کہ وہ اللہ سے ڈرے, اللہ سے محبت رکھے, اللہ کے عذاب سے ڈرے, اللہ کی رحمت سے امید رکھے, اللہ کے عذاب کو دیکھ کر اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو, گناہوں کے بعد اللہ سے مایوس نہ ہو, اور اللہ کی رحمت کو دیکھ کر گناہوں پر ہمت نہ کرے. دونوں چیزیں ہیں. اللہ کی, اللہ, بعض لوگ کہتے ہیں اللہ بہت غفور و رحیم ہے اور گناہ کرتے رہتے ہیں, یہ جاہل لوگ ہیں, یہ صحابہ کے طریقے سے ہٹے ہوئے ہیں. انبیاء ڈرتے تھے اللہ سے کہ ان کو نہیں معلوم اللہ غفور و رحیم ہے. اللہ کی رحمت کو دیکھ کے گناہوں کی ہمت کرنا جہالت ہے, گمراہی ہے. اور اللہ تعالیٰ کی کہ عذاب کو دیکھ کے اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جانا یہ کفر ہے. ایک آدمی کو چاہیے کہ ایک آدمی اللہ سے ڈرے بھی اور اللہ تعالیٰ سے امید بھی رکھے, ان دونوں کے بیچ میں آدمی کو چلنا ہے. آپ سائیکل گاڑی چلاتے ہیں, بائک چلاتے ہیں, آپ کو نہ ادھر گرنا ہے نہ ادھر, بیلنس بیچ میں چلنا ہے تو گاڑی صحیح چلے گی, ورنہ ایکسیڈنٹ ہو جائے گا, فریکچر ہو جائے گا, دین آدمی کا برباد ہو جاتا ہے. کیسے؟ یا تو آدمی اتنا ڈرتا ہے اللہ سے کہ بولتا آپ میری مغفرت نہیں ہوگی, یہ بھی گمراہی ہے, یا پھر آدمی کہتا ہے اللہ تو بڑا غفور و رحیم ہے, اللہ کیسے عذاب دے گا, اپنے لیے سہارے بنا لیتا ہے, یہ بھی گمراہی ہے. دونوں کے بیچ میں آدمی چلے, اللہ سے امید رکھے, اللہ سے ڈرے, گناہوں سے بچے, نیکیاں کرتا رہے. اللہ نے دین کیوں دیا ہے؟ مذاق کرنے کے لیے؟ اللہ نے دین اس لیے دیا ہے کہ آدمی اس کا پابند بنے. اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اللہ کے دین کو سیکھیں اور اس پر عمل کریں. اور یاد رکھیں دین وہ نہیں ہے جو باپ دادا سے چلا آ رہا ہے, کچھ چیزیں اس میں واقعی صحیح ہیں, کچھ چیزیں نہیں بھی ہیں. باپ دادا ہمارے لیے پیمانہ نہیں ہے. ہاں اگر باپ دادا کتاب و سنت کے تابع تھے تو صحیح ہے, لیکن اگر رسم و رواج باپ دادا نے اپنی طرف سے نکال لیے ہیں
तो फिर ये नजात का ज़रिया नहीं है। इसलिए आदमी को चाहिए कि वो नए सिरे से देखे, खुसूसन इस दौर में जबकि लोग छोटी छोटी चीज़ों का ज़्यादा ज़्यादा इल्म हासिल कर रहे हैं। इस दौर में ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अल्लाह के दीन को सीखें अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की रोशनी में, कुरान और सुन्नत के ताबे हो जाएं। समाज, बाप दादा, पीर, ये फलाने ख्वाहिशात, मनमानी, ये सारी चीज़ें छोड़ें और हम देखें कि वाकई अल्लाह उसके रसूल के नज़दीक क्या चीज़ सही और क्या चीज़ गलत है। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है, कुल अतीउल्लाह व रसूल, ए नबी आप कहिए अल्लाह की मानो, उसके रसूल की मानो, फ़इन तवल्लव फ़इन्नल्लाह ला युहिब्बुल काफिरीन, और फिर अगर ये मानने से इनकार कर दें, पीठ फेर के निकल जाएं, तो अल्लाह काफिरों से मोहब्बत नहीं करता, ये भी बता दो। अल्लाह उसके रसूल की बात का इनकार, आदमी मुसलमान ही नहीं रहता है, बाकी का इनकार चल जाएगा, अल्लाह उसके रसूल का इनकार नहीं चलेगा। इसलिए आदमी कोशिश करे कि वाकई कुरान सुन्नत का इल्म हासिल करे और अपनी ज़िंदगी को किताब सुन्नत के ताबे करे। अल्लाह ताला हम सबको सही समझ अता फरमाएँ और हमको गुनाह से बचने और नेकियों के करने की तौफीक अता फरमाएँ।